Ma'am, sir, and our guru's team to continue this session. Sir is here. They are not here, I think. Buloy ma'am, sir, and ma'am, please wait. Sir, audio is not connected, so we will wait for 2 minutes, sir. Okay. And okay. We will start again. Okay.
Rajiv sir, you are also not heard. You're not audible. Rajiv sir. Hello. Good morning, Good sir. Morning. You are audible now. Now we are audible, na? So, Dipta ma'am, we can start the program. A very good morning to all the students, the teachers, the faculty members, and all who are viewing this program courtesy Speak Mackay and the schools involved. Today morning, again, we will start with the Sohrai paintings, and Alka will conduct the classes while I will monitor the camera movements. Good morning, everyone. Good morning. Good morning, everyone. Good morning, sir. Good morning, all of you. All one and all present in this session. From yesterday, we all have joined this fantastic session. It is very encouraging and beneficial for the students and new generation. From this session, we know that how to create the folk painting. What is the exact meaning of Sohrai and so many other things. I would like to request Bulu Imam sir and our guru's team to continue this session. Thank you, sir. Thank you. The Sohrai paintings for the students will be a very interesting initiative because you have been seeing this art maybe in the halls of Ranchi city. And you may have seen some videos, films, or news items on the art. But the Hazaribagh district, which has these 14 villages and 10 different tribal communities, all practice different types of Sohrai paintings. The Santals practice their art in January, February, which is completely different to the Sohrai in the winter months of Diwali. And yesterday we had practiced the art of the Bhelwara village and the Oriya village. Those two distinct styles of paintings where yesterday's class we had interacted with the students. And hopefully this today's session, the students have acquired handmade paper or any type of paper. And hopefully the four earth colors which we had recommended yesterday, the black, white, the terracotta, brick red or maroon, and the yellow ochre,
if these four colors are available with the students, we can definitely again start today. For those students who have not got those colors for some unforeseen reason, they can start with a simple black and white drawing also, because as Alka was yesterday telling, that Sorai is not about perfectifying or perfection in the art, like fine arts. It is a traditional and a folk art. And in this, sometimes it is not necessary that you have to have all the colors in the world. I mean, all the 7 colors or the 24 colors. You can even start with 2 colors or 3 colors. So it is a very primordial, very basic, very primitive art of a human expression. So you can start with even a black color and create black and white paintings. It is not necessary that you have to have a colorful Sorai. You can have a black and white Sorai. You can have a red and black Sorai. You can have any type of painting which comes out of your imagination, keeping in mind the flora, the fauna, the wildlife. So you can paint plants, flowers, vines, creepers, leaves. You can paint animals, elephants, deers, cats, wild cats, tigers, peacocks, cockbirds, fishes. So these little animals which we as children would have been painting in our early years of formulative drawings, these paintings now will have more significance in our life now, because we are trying to portray it through the Sorai art, which is the art of the harvest festival, the art of prosperity, abundance, the art of celebrating the good harvest and Thanksgiving, annual Thanksgiving. So sometimes I will talk in Hindi also, because when we make it bilingual, then the students also find it more interactive maybe and homely. And it is not a very strict class where we have to be very particular about certain things. So hum log ka lal matti jinke paas hai ya nahi hai, lal rang hai, kala rang hai, koi bhi rang aapke paas mein hai agar, to aap sadharanta is tarah ke paintings bana sakte hain jisme aapka phool, paude, patte ya janwar, chidiya, ye sab ho sakte hain. To ye sab jo image hai aapke paas mein, hum log आज क्या करेंगे कि क्लासेस में कुछ 5 मिनट या 2 मिनट के लिए इस तरह से इमेज आपके लिए ऑन कैमरा रख देंगे, और आप लोग उसको पेंसिल से या पेन से अपना पेपर पे उसका ड्राइंग बना करके रखिए, और उसके बाद में हम लोग आप लोगों को 10-15 मिनट का टाइम देंगे, आप अपने इमेजिनेशन से उसके अंदर में कलर फिल कर सकते हैं. तो अलका जी आप बता सकते हैं ना आज हम लोग क्या क्या करेंगे. Yesterday तो हम लोग वर्कशॉप में सुराई का जो दो तो पैटर्न्स, टू डिफरेंट विलेज, फर्स्ट ऑफ देम उड़िया और सेकंड भीलवाड़ा, दो विलेज का हम लोग आर्ट को कलर हम लोग ड्राइंग किए थे. तो आज हम लोग फिर उसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे, अफ्टर देन फिर हम लोग नेक्स्ट इमेज पे जाएंगे. तो कल एक मैंने ये ड्राइंग किया था, ड्रॉ किया था उड़िया विलेज का. तो ये एक बहुत ही साधारण इमेज आप देख सकते हैं, एक काला और लाल रंग से और सफेद 3 रंग से बना था, जिसमें सबसे पहले हम लोग सफेद रंग का लाइन किए थे और फिर बाद में उसका अंदर में काला और लाल भरे थे, काला फिलअप किए थे उसके अंदर में और आउट में उसको फिर हम लोग. और एक नेक्स्ट था ये भीलवाड़ा का इमेज, दिस इज भीलवाड़ा स्टोरी. तो ये वाला जो इमेज था जिसमें हम लोग बता रहे थे कि सबसे पहले आपको ब्लैक की लाइंस खींचने हैं, और ब्लैक लाइंस के बाद में उसके अंदर में या बाहर में लाल लाइन, और उसके बाद में एक पीला लाइन या येलो ओकर का, और सफेद से आप डेकोरेशन कर सकते हैं. तो ये भीलवाड़ा गांव का है, ये लाइन या लीनियर पेंटिंग्स होते हैं. इसमें लाइन्स उन लोग कपड़े के गुत्थे को रंग में डुबा करके मट्टी के लाइन खींचते हैं या कुच्ची या दतवन से खींचते हैं. तो हम लोग यहाँ ब्रश से ये लाइन पेंटिंग्स बना रहे हैं. और अभी एक बच्ची ने बहुत सुंदर एक सोराई घोड़ा बनाया, मैम को दिखा रहे हैं, ये एक बच्ची ने बनाया. तो एक्चुअली हम लोग जो सोराई का बात कर रहे हैं भीलवाड़ा विलेज का स्टाइल का, तो उसमें लाइन का वेरी इंपॉर्टेंस, लाइन इज वेरी इंपॉर्टेंट. वो लीनियर पेंटिंग होता है, वो सिर्फ लाइन से वो ड्रॉ करते हैं, वो फिलअप भी लाइन से ही करते हैं.
So this is a very famous form. ये आर्ट फॉर्म जो है ये पार्वती देवी का है और ये काफी फेमस है वर्ल्ड लेवल पे. सोराई फर्स्ट ऑफ देम इसी कारण ही फेमस हुआ था. तो हम लोग इसको फिर से ट्राई कर सकते हैं. हम लोग के पास एवरीवन वी हैव पेंसिल. पेंसिल का सबसे पहले जरूरत होगा तो हम लोग पेंसिल से पहले ड्रॉइंग करेंगे. वेरी वेरी इंटरेस्टिंग दिवेशिका, आपका पेंटिंग क्लास 8D you have very beautifully copied and created your very own imagination of the Sorai Pashupati, the lord of animals jo aapke Pashupati ghoda mein hai. Aaj Alka ma'am ek aur painting dikha rahi hai jisko aaj hum log fir se practice karenge. To ye hum screen mein rakh dete hain, aap log isko aap copy kar sakte hain ya dekh sakte hain, hai na. This image is very important. तो इसका जो इमेज है ये ट्राइंगुलर इमेज है वही जो पशुपति का, और इसको भी आज हम लोग प्रैक्टिस करेंगे. इसके पेट में सर्कल्स डालना है हल्का. वन ईयर में एक ही बार ये सुराई हार्वेस्ट सीजन में होता है और ये दिवाली के दो दिन बाद. दिस इज प्योर विलेज म्यूरल आर्ट. तो दिवाली के दो दिन बाद हमारे हजारीबाग के एटलीस्ट 13 विलेज में अलग अलग ट्राइब्स के लोग उसको सुराई के टाइम बनाते हैं. दिस पेंटिंग रॉक आर्ट का है. हाँ ये अभी हम आपको कैमरे में आई डोंट नो ये क्लियरली दिख रहा है कि नहीं. वेरी स्मॉल फिगर. ये एक महिला देख रहे हैं, ये एक पशुपति अपना पेंटिंग कर रही है घर के दीवार में. तो ये पशुपति जो होते हैं इसको कभी कभी ट्री ऑफ लाइफ बोलते हैं, और वो आपका एक घोड़ा के ऊपर में खड़ा रहता है. तो यहाँ हम देख सकते हैं एक महिला है जो आपका अपने हाइट के जितना भर का एक गाय या पशु बैल बनाई है, और उसके कंधे पे वो ट्री ऑफ लाइफ को रखी है. तो कभी कभी एक ट्री ऑफ लाइफ को बैल के ऊपर कंधे के ऊपर रख देते हैं कि वो बैल जो है वो पूरा खेती या अनाज को वो सपोर्ट कर रहा है, एग्रीकल्चर को सपोर्ट कर रहा है. तो सोराई पेंटिंग में एग्रीकल्चर से रिलेटेड आर्ट जैसा बैल के ऊपर में इस तरह से ट्री ऑफ लाइफ ये सब भी बहुत सुंदर से बनाते हैं. ये सोराई से सोराई कोवर बोथ ऑफ देम वेरी क्लोज टू नेचर. वो नेचर से डिपेंडेंट आर्ट है. नो नो दिस इमेज ये कुछ इमेज है. आप लोग को इसमें से कोई अगर एक इमेज अच्छा लगता है तो सोराई का जो घोड़ा बोलते हैं, सोराई का घोड़ा है इसमें, अलग अलग तरह से सोराई का घोड़ा बना हुआ है. तो आप इसमें से कोई एक दो इमेज चुन सकते हैं, और वो इमेज को आप जैसे यहाँ लाइन से बना हुआ है वैसा लाइन से बना करके फिर उसके बाद हम लोग उसके अंदर में कलर फिलिंग करके देखते हैं. पशुपति है वो कहते हैं कि बैल को गाय को गांव वाला चाहिए. तो वही है जो बुक में पापा का लिखा हुआ है, जैसे जो पार्वती से पूछी तो वो लॉर्ड राम जंगल से आते हैं तो बैल और बैल आते हैं, फिर वो गाय बैल सब जब आती हैं तो फिर उसके बाद खेती सीखते हैं. तो वो पशुपति लॉर्ड ऑफ एनिमल्स. एनिमल्स में राइड करते हुए दिखा रहे हैं वो आर्टिस्ट. तो दिस फेस्टिवल में वो लोग एनिमल्स को कैटल्स का वो पूजा करते हैं. तो उनको एक्सप्रेस अपना फीलिंग को वो एक्सप्रेस करने के लिए वो कैटल को स्पेशली ड्राइंग करते हैं, और ये बहुत इम्पोर्टेंट इमेज है अबाउट दिस रीजन. आज बच्चे लोग को पेंटिंग स्टार्ट किए हैं, कुछ कुछ yes. अपने पेंटिंग्स दिखा सकते हैं जो कर रहे हैं, देख रहे हैं वो कर रहे हैं yes. Yes, students, show your painting, all of you.
very beautiful. Very awesome. Raise your hand, children. Those who want to show the painting, raise your hand. लाइनिंग का फाइनिंग होना जरूरी नहीं, परफेक्ट होना जरूरी नहीं है. वो अपना हम लोगों को कल्पना करना है कि गांव में जो हम लोगों की जो साधारण वुमेन आर्टिस्ट हैं वो लोग किस तरह से बनाते हैं, तो उनका इमेज को हम लोगों को उनके अनुसार अकॉर्डिंग टू देम उनके अनुसार हमें उनका ड्रॉइंग करना है, खुद का इफेक्ट नहीं डालना. After then, फिर वो कनेक्ट हो जाएगा. सोलह पेंटिंग में कलर्स का बहुत ही इम्पोर्टेंस होता है, बहुत कलर्स ब्लैक एंड व्हाइट येलो कर सीधे में टाइट कलर्स तो नहीं ये सब टाइम कर बड़ा थोड़ा हाँ, तो उसको इस तरह से बड़ा कर सकते हैं, इस तरह से परत कर सर्कल रहता है. तो हम लोग चाहेंगे एक ऑथेंटिक ओरिजिनल वर्क को ही हम लोग स्टेशन में हम लोग उसको करें. रॉन्ग इन्फॉर्मेशन एंड रॉन्ग ड्रॉइंग करने से फिर वो गलत इमेज जाएगा और गलत इन्फॉर्मेशन जाता है, गलत मैसेज जाता है. तो ये मैंने अभी किया है, इसको आप शेयर कर सकते हैं. किसी से दिलवा रहा है. सुराई इज अ हार्वेस्ट आर्ट एंड वेरी क्लोज टू नेचर, क्रिएटेड डन विथ नेचुरल अर्थ पिगमेंट्स फॉर अर्थ कलर्स. जनरली दे हैव यूज्ड फॉर नेचुरल अर्थ कलर्स लाइक मैग्नीज, मिल्की क्लीन, येलो. ये इमेज आप लोगों को सीधा दिख रहा है ना? यस सर. तो इस तरह से एक पेंसिल से आप लोग आउटलाइन ड्राइंग बना सकते हैं पशुपति का, जो उसमें वो बैल है या घोड़े हैं. वो गांव वाले लोग अलग अलग तरह से कभी बोलते हैं वो बैल है, कभी घोड़ा है. और उस इमेज के ऊपर पे एक ट्रायंगुलर व्यक्ति ह्यूमन फॉर्म है, वो पशुपति बोलते हैं. कभी भी उसके सर पे वो ट्रायंगल होता है, कभी होता है, कभी कभी उसके सर से सिंह जैसा एक निकाल देंगे. वो डिपेंड करता है आर्टिस्ट के ऊपर में. लेकिन ये एक फॉर्म है पशुपति का जो सोराई में, इधर भिलवाड़ा गांव में और बाकी गांव में बहुत ज्यादा बनता है, आंखों में भी है. तो एक बार ये बेसिक लाइन फॉर्म का बन जाएगा. लोग हैं ये लोग और ये लोग इनका और जैसा हमने बताया था ये भिलवाड़ा पेंटिंग के लिए चूंकि तीन लाइंस बनाना पड़ता है, काला और सफेद और लाल का या पीला का, तो इसलिए फाइन ब्रश होने से फाइन लाइंस होंगे, मोटे ब्रश होने से वो मोटे लाइंस होंगे. कभी कभी ये जो हॉर्स का जो फॉर्म है वो इतना शेप लेकर के नहीं, लेकिन वो एक ट्रायंगुलर शेप ही ले सकता है. तो यहाँ पर दिखाई बच्चे लोग आइडिया है, जैसे ये देख सकते हैं. तो ये कभी कभी पशुपति का फॉर्म है, इस तरह से भी घोड़ा बनाया जा सकता है या जो बैल है, और उसके ऊपर भी एक ह्यूमन फॉर्म को रखा जा सकता है. बनाते हैं
जो सुराई आर्ट है स्पेशली जो भीलवाड़ा का, तो ये काफी ओल्ड ट्रेडिशन है हमारे झारखंड स्टेट का, और फेस्टिवल के कारण एक्चुअली सुराई पेंटिंग एंड सुराई आर्ट, सॉरी सुराई फेस्टिवल, ये दोनों काफी सिमिलर है। तो सुराई फेस्टिवल के ओकेजन में ही सुराई पेंटिंग बनता है एनुअल साल में सिर्फ एक बार ही, और दिस इज ए हार्वेस्ट आर्ट एंड डेफिनेटली ये साल में एक बार होता है, तो दिस इज वैनिश, वो खास के बाद वो आर्ट को मिटा देते हैं ताकि लेसन बन सके। तो हमारे यहाँ हजारीबाग में एटलीस्ट 14 या 13 विलेज है जहाँ पर ये आर्ट बन ट्राइब्स के द्वारा अलग अलग डिजाइन में स्टाइल में। तुराई क्या है कि वो फेस्टिवल का दिवाली हमारे गांव में फेस्टिवल काफी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि सुराई एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, तो एग्रीकल्चर में उनको कैटल जिस तरह से उनको सपोर्ट करते हैं, हेल्प करते हैं, और एग्रीकल्चर से रिलेटेड जितने भी चीज होते हैं जैसे हल हुआ, बैल हुआ या कोई भी, तो उन सब चीज का वो लोग वर्कशॉप करते हैं, वर्शिप पूजा करते हैं। तो सुराई के दिन फर्स्ट ऑफ दिन वो लोग कैटल का पूजा करते हैं और हल बैल सबका पूजा करते हैं, और डेफिनेटली वो लोग अपने घर में पेंटिंग, घरों के मिट्टी की दीवार पे मिरर पे वो लोग इन 4 कलर्स के साथ वो पेंटिंग्स बनाते हैं, वो फिगर्स पे वो कैरी ऑन करते आ रहे हैं जिस फिगर को, काफी वो उनका कुछ नया स्टाइल नहीं है, दिस इज ए वेरी ओल्ड लेगेसी, तो वो इस परंपरा को काफी टाइम से कैरी ऑन करते आ रहे हैं, तो वो सेम यही फिगर को ही बनाते हैं एवरी ईयर। थोड़ा सा डिजाइन उनका चेंज होता रहता है, आर्टिस्ट पर डिपेंड करता है, बट वो ये लगभग यही फिगर में वो अपने घरों की दीवार पर बनाते हैं। आप लोग पशुपति के घोड़े के आसपास में देख रहे हैं, ये घर के दीवार में बनाए हैं महिला, तो इसमें आप देख सकते हैं कितना तरह का अलग अलग पशुपति है, और उसके चारों कोना में वो एक डेकोरेटिव प्लांट का या क्रीपर का फूल पत्ती डाल करके उसका साथ सजावट कर सकते हैं। तो आप जब पेपर पे भी पेंटिंग बना रहे हैं पशुपति का, तो उसके आसपास में इस तरह से फूल बना सकते हैं जिसमें एक पत्ती का रंग लाल होगा, दूसरे का सफेद होगा, फिर लाल होगा, फिर सफेद होगा, इस तरह से वो कलर को आप फिल कर सकते हैं। एक बार ब्लैक से आउटलाइन बन जाने के बाद उसमें आप लाइनिंग एक चीज और है, आपका यहाँ एक छोटा सा इमेज दिख रहा होगा, ये पान पत्ता का जैसा है जहाँ पर हमारी उंगली है, तो ये एक कलश का जैसा शेप है और ये इसमें एक पान पत्ता बनाया हुआ रहता है। तो ये जो फॉर्म है, आपको बहुत लोग बोलते हैं कि ये वसुदेवा कुटुंबकम, जैसे ये कलश है या कुटुंब है और उससे पूरे जीवन या जितने पौधे हैं या खेती सब उसका वनस्पति सब उससे उपज ले रही है, तो पूरा जीवन उस कुटुंब या घड़े से जो घैला का पानी जैसा होता है उससे वो पूरा अपना स्रोत ले रही है। तो ये कुछ लोग बोलते हैं कि वसुदेव कुटुंबकम का एक बहुत सुंदर प्रतीक चिन्ह है, और ये आपका इमेज जो है उन लोग अपने गोदना करके हाथ में भी पैर में भी बनाते हैं, तो ये इमेज भी आप बना सकते हैं। और इस तरह से फूल के बगल में छोटे छोटे, तो ये छोटे छोटे, ये छोटे छोटे चिड़िया भी आप बना सकते हैं जिसमें आपका एक ब्लैक का लाइन है, ब्लैक के लाइन के इर्द गिर्द आप लाल रंग भर सकते हैं और उसको फिर सफेद रंग से सजावट कर सकते हैं, बूंदा बूंदी कर सकते हैं। एक्सक्यूज मी सर, ये
I want to ask a question. Actually, the Pashupati. Pashupati ka exact meaning kya hai isme Sohrai mein? तो हम लोग पशुपति मतलब भगवान शिव को मानते हैं, लेकिन यहाँ पशुपति का क्या मीनिंग है? जैसे आप ये दिखा रहे हैं, ये पैटर्न जो दिख रहा है, तो ये पैटर्न में पशुपति आप लोग बोल रहे हैं, ये पशुपति है तो वो बोलते हैं ये पशुपति है। और कभी कभी वो पशुपति शिव जी का रूप भी ले सकते हैं, कभी राम है, सब अलग अलग आर्टिस्ट अपना अपना अलग अलग इंटरप्रिटेशन देते हैं, लेकिन हम लोग उसको इंग्लिश में जब देखते तो बोलते हैं कि ये लॉर्ड ऑफ एनिमल्स, या मैंने सब जितने भी तरह के पशु हैं उसमें आपका लॉर्ड ऑफ एनिमल्स क्या वो कैटल्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जैसे उनका मानना है कि कैटल्स उनको काफी सपोर्ट करते हेल्प करते हैं उनके एग्रीकल्चर में, तो थैंक्स रिटर्न रिटर्न्स के थिंग्स में तो मैंने एक्चुअली मनुष्यों का अगर देखिएगा किसी और पशु से प्राणी से अगर कोई दोस्ती है कुत्तों को छोड़ करके तो वो गाय मवेशी से ही हुआ, क्योंकि वो गाय मवेशी के माध्यम से वो आपका खेती के सहयोग में उनको अपना लाभ, और वो गाय बैल मवेशी के माध्यम से उन्हें खेती के साथ अनाज भी मिला दूध भी मिला, तो वो एक प्रतीक पशुपति की गाय या बैल पेंटिंग अगर है हमारे घर पे तो वो पशुपति के रूप में, तो वो हमारे लिए धन अर्जन करने के लिए एक सहयोग एक एक मींस एक माध्यम हो जाता है। इसमें वो लोग कैटल को खासकर स्पेशली जो गाय कैटल शिप में जो उनका बैल होता है और जो कुत्ता होता है तो उनको वो लोग ऐसी पूजा करते हैं स्पेशली सोराय के दिन। ओके मैम, पशुपति के रूप में वो लोग अपने घरों की दीवारों पर जरूर बनाते हैं। पशुपति मानते हैं। ओके मैम, ओके किसान जो होते हैं उनके पास हमारी तरह स्कूल में पढ़ने के पास जाने के बाद डिग्री हासिल करते हैं एमए ग्रेजुएशन और उसके बाद जाकर के हमें नौकरी मिली तब हम लोग धन अर्जन करने का एक माध्यम ले रहे हैं, लेकिन गांव के माहौल में अगर देखा वहां पर बैल गाय मवेशी ही उनके पास वो उनका एक माध्यम होते हैं जिसके माध्यम से वो धन अर्जन कर सकते हैं, तो इसीलिए वो पशुपति को इतना लगन से बनाते हैं और लगन से उसका साज सजावट करते हैं, और ये एक वार्षिक समय भी होता है जब महिला लोग उनको अवसर नहीं मिलता है खेती के सामग्रियों को छूने के लिए, जैसे कि हल जवाट जो खेती के लिए जो जो औजार होते हैं उसको महिला लोग नहीं छूती, वो एक चबू हो है, लेकिन सोहराई के समय में अवसर मिलता महिलाओं को कि उन जो प्रधान जो हल जवाट वगैरह जो खेती के जो सामग्री है उनको उस दिन महिला साफ सफाई होती है और उसको पूजा करती है। पुरुष प्रधान मैन पावर एम्पावरिंग को हम लोग महिला लोग गाँव में ही स्पर्श कर सकते हैं, इसलिए इसका इम्पोर्टेंस काफी हो जाता है। और जैसा आपको मैंने बताया कि ये पशुपति का यहाँ एक और हम आपको इमेज क्लोज में दिखा रहे हैं, इसमें आप देख सकते हैं कि एक पशुपति है और ये बहुत साधारण लाइंस के माध्यम से इसमें पेंटिंग की है महिला, और वो उसके बगल में एक छोटा और बैल बनाई है और उसके कंधे पे आप देख सकते हैं कि एक वनस्पति या पौधा उपज रहा है या खेती को वो सपोर्ट कर रहा है, और ये एक बहुत सरल और साधारण लाइंस के माध्यम से वो महिला ने बनाया है और उसके चारों तरफ में वो फिर सजावट की। यानी पशुपति मतलब एनिमल गॉड ना, गॉड एनिमल एनिमल गॉड। हाँ तो वही हम लोग जब बोलते हैं लॉर्ड ऑफ एनिमल्स या गॉड ऑफ एनिमल्स मतलब कि वो शिव भी हो सके, भगवान भी बोलते हैं कि वो बन
तो बच्चे लोग इस तरह से सिंपल पेंटिंग कर सकते हैं जो हमारा सोराई गांव का है। अभी तो 4 दिन का वर्कशॉप है तो हम लोग बाकी भी जो सोराई है उसके बारे में भी करेंगे पेंटिंग। वो भिलवाड़ा रीजन में इस फिगर का काफी इम्पोर्टेंस है और आप जब घर का पेंटिंग सोराई देखें तो अलग अलग गांव की महिलाएं अलग अलग तरह से बनाती हैं, लेकिन आप देख सकते हैं कि एक अलग लाइन से साधारण एक इमेज बनाया गया होगा और फिर उसके बाहर पे आप लाल रंग या पीला रंग से उसको भर सकते हैं और फिर सफेद की बूंदा बूंदी से उसको सजावट कर सकते हैं। हम लोग उसको कलर्स पर इसलिए इतना हम लोग देते हैं कि कलर्स काफी इम्पोर्टेंट। आई होप बच्चे लोग भी आज अपना पेंटिंग स्टार्ट कर दिए होंगे, कुछ इमेजेस अब तक बन गई होंगी उनके पेपर में और अलका मैम भी अब सबमिट की है आप लोगों के लिए। तो इस तरह से वो जो एक इमेज था हम लोग जो देखे थे जो पेंसिल से बना था अब उसको हम लोग फिलिंग कर रहे हैं। सर वन मोर क्वेश्चन, जैसे ये हम लोग पेपर में बना रहे हैं या फिर मड हाउस में हाउस के वॉल्स में बनते हैं तो ये कपड़ों में भी तो बनते होंगे सर? हाँ कपड़े में भी बन सकते हैं, उसी के लिए कल जब हम लोग कलर दिखा रहे थे तो वो पोस्टर कलर ना दिखा करके कल हम लोग वही बच्चों को बोल रहे थे कि आप फैब्रिक कलर ही ले लीजिए। okay. तो कपड़े में भी कपड़े में क्योंकि एक मेथड है जिसमें कि जो गुजरात में शायद ये फॉर्म है नेचुरल आर्ट कलर्स को वो कुछ प्रोसेस के थ्रू वो परमानेंट करते हैं और आफ्टर देन वो कपड़े में, बट वो प्रोसेस अनफॉर्चुनेट अभी हमारे झारखंड में हम लोग का सब्जेक्ट्स नहीं है तो अभी तक कपड़े पर जितना भी काम हुआ है वो फैब्रिक्स में ही हुआ पॉसिबल तो जब कपड़े पर होता है तो वो फैब्रिक में ही होना चाहिए। हमारे जस्टिन जी के एक बहुत ही मन फ्रेंड है बहुत ही आशीष चतुर्वेदी शाह वो बहुत ही डिजाइनर है तो उन्होंने कपड़े पे सुराई पेंटिंग को कपड़े पर उन्होंने काफी अच्छे तरीका से किया है और वो काफी ख्याति भी प्राप्त किए इसके लिए तो उनका काम भी काफी यूनिक है। फर्स्ट टाइम उन्होंने कपड़े पर इस आर्ट को सुराई आर्ट को उन्होंने तो उसमें फिक्स करने के लिए कपड़े पे जैसे पेंट को हम लोग फिक्स करने के लिए कुछ और यूज करते हैं या फिर उसका क्या रेशियो रहता है अगर हम वाटर यूज करते हैं या फिर कुछ मीडियम वगैरह यूज करते हैं तो व्हाट इज द रेशियो ऑफ दैट? हाँ क्वेश्चन जो कपड़े पे जब हम लोग करते हैं तो जो फैब्रिक है उसमें ऑलरेडी हमें कुछ मिक्स करने का जरूरत नहीं है क्योंकि वाटर बेस्ड होता है तो उसको थोड़ा ठीक या उसको पतला करने के लिए या कुछ ये करने के लिए थोड़ा हम लोग उसमें वाटर मिक्स कर सकते हैं ओनली फॉर वाटर थोड़ी मात्रा में ज्यादा नहीं। वो हम आपको भी दिखाते हैं हम लोगों ने कपड़े पर भी कुछ काम किया है आशीष से हम लोग प्रभावित होकर हम लोगों ने भी फिर ट्राई किया बट प्रोफेशनली नहीं किया है हमने बस इसको एज ए ट्राई बेसिस को किया है तो कपड़े पे कर सकते हैं बहुत सारे मीडियम में हम लोग कैनवास में कर सकते हैं कप्स में कर सकते हैं बॉक्स में कर सकते हैं कपड़े पे करने से जैसे कि हम काफी स्किल्ड है मीडियम है जैसे कि हम लोग कपड़े में करके फिर हम लोग पैचवर्क करके हम लोग उसको कुशन कवर पिलो कवर बेडशीट ये सब भी हम लोग उसमें पैचवर्क करके हम लोग उसको एक नया डायमेंशन दे सकते हैं।
टू मेनी ऑप्शंस इसमें है कि सिर्फ ये म्यूरल पे ही नहीं कर सकते, सिर्फ पेंटिंग ही से नहीं, हम लोग उसमें काफी एरियाज है जिसमें हम लोग हमारे यहाँ अलग बहुत सारे ट्राइब्स है, एटलीस्ट 7-8 ट्राइब्स है जो अलग अलग मीडियम में अलग अलग तरीका से ये कपड़े पे है। ये आपका कपड़े पे रुदन देवी आर्टिस्ट है, एक जोरा काट की, तो आप देख सकते हैं कि बहुत ज्यादा से वो एक्रेलिक कलर जो आपको कल बता रहे थे कि वो टेराकोटा रेड और ब्लैक, ये सिर्फ 3 रंग के माध्यम से इस तरह से मोर बनाए हैं। तो ये हम लोग छोटे छोटे कपड़े के टुकड़े जो होते हैं, खादी का कॉटन कपड़ा होता है और खादी का कॉटन कपड़े हम लोग उनको दिए, जिसको हम लोग छोटे छोटे रुमाल के साइज में काट दिए थे और एक दिन का वर्कशॉप हम लोग किए थे गांव में, करीब आपका कह सकते हैं कि 40-50 महिला के साथ में। वो खाना खाने के बाद 1-12 बजे से उन लोग बैठते थे, तो 3-4 बजे तक 2-3 घंटे में उन लोग एक इस तरह का पेंटिंग, तो 2-3 घंटा कम से कम उन लोग को इसलिए लगता था क्योंकि वो बहुत आराम से अपना डिजाइन कंपोज करते थे और बहुत स्थिर से वो लाइंस बना करके फिर उसके अंदर कलर्स चून करके वो भरते थे। तो पेंटिंग ऐसा नहीं कि आपको जल्दी में बन जाएगा, बहुत आर्टिस्ट हैं जो बहुत निपुण हो जाते हैं, तो वो हो सकता है कि 1 घंटा के अंदर एक पेंटिंग बना दे, नहीं तो कभी कभी उन लोग बड़े दीवार में भी समय लगता है, तो कम से कम 3-4 घंटा उन लोग को टाइम लगता ही है एक अच्छा पेंटिंग बनाने के लिए। जल्दी में भी बना सकते हैं लोग, तो वो जल्दी का काम जल्दी दिख जाएगी, वो मेहनत नहीं लगाया उसमें। तो इस तरह से ये हम लोग एक दिन अंकल मैम ने बोला है कि जोराका के आर्टिस्ट लोग का काम को हम लोग डिस्प्ले करेंगे, तो ये आपका हम एक जो बोलते हैं लुंगी का कपड़ा होता है और लुंगी के कपड़े का एक साइज होता है और इस लुंगी के कपड़े में आप देख सकते हैं कि कपड़े से पेंटिंग किया गया है, तो ये 100 रुपए में लुंगी का कपड़ा जैसा मिलता है सफेद रंग में और एक्रेलिक कलर से उसके अंदर में आप भर सकते हैं। तो सोराई पेंटिंग का जो मोटिव्स है वो उसमें जो फूल पत्ती या चिड़िया जानवर ये सब होते हैं, तो इसका फॉर्म को प्रैक्टिस करना होगा आप लोगों को। तो पहले मेरा तो सजेशन रहेगा कि काला रंग से आप फॉर्म्स को जितना बना करके आउटलाइनिंग कर सकते हैं, पूरा काला भी हो सकता है, पूरा काला होने के बाद उसके अंदर में आप लाल या पीला भर दें, तो पहले वो फॉर्म को प्रैक्टिस करना होगा, चाहे वो जानवर का हो या चिड़िया का हो या फ्लावर मोटिव। क्योंकि ट्रैवल पेंटिंग में जो ब्लैक कलर जो होता है आउटलाइनिंग वो मेन थी, वो काफी बोल्ड होना चाहिए। आज हम लोग आज भिलवाड़ा और ओरिया का आर्ट को प्रैक्टिस कर रहे हैं क्योंकि वो आर्ट अभी तक उतना पॉपुलर नहीं हो सका है और वो पेपर में ये सब कपड़ों में नहीं आया है। अब जैसे ये टी शर्ट है, बिल्कुल सिंपल टी शर्ट है, दिख रहा है इसमें हम लोगों ने पेंटिंग को बिल्कुल सिंपल टी शर्ट है गर्ल्स, तो इस तरह से भी हम लोग करके अपने आर्ट फॉर्म को हम लोग फेमस कर सकते हैं, सोराई को हम लोग और ज्यादा पॉपुलर कर सकते हैं मोर देन मोर पीपल। टू मेनी ऑप्शंस ये जो तो स्क्रीन प्रिंटिंग की, तो ये तसर सिल्क जैसा होता है, तो तसर सिल्क में ये इन्होंने कुछ सोराई मोटिव्स को वो जो है ये स्क्रीन प्रिंटिंग के माध्यम
ये इमेजेस जो है या जो फॉर्म है जैसे ये बिल्ली का है या मोर का है, ये सब तो इंटरनेट में हमारे जो पेजेस है उसमें बहुत सारे फॉर्म्स अवेलेबल है ना, तो ये तो एक प्रिंटेड फॉर्म है। तो जैसे जोराकाट हाथी जैसा हम लोग होते हैं, तो ये हाथी का इमेज है और ये हाथी आप लोग का प्रैक्टिस करने से आप लोग भी इस तरह से हाथी बनाने लगेंगे। आज इसे थोड़े समय के बाद जब हम लोग भिलवाड़ा का पशुपति प्रैक्टिस कर लेंगे तो उसके बाद जोराकाट गांव का जो कुर्नी लोग का जो कंघी का कटाई भी करते हैं और पेंटिंग भी करते हैं, तो उसमें ये हाथी जो है अलग तरह से अलग अलग कलाकार को पेंटिंग करती है, तो हम लोग ये हाथी को प्रैक्टिस कर सकते हैं और उसमें किस तरह से रंगों को भर करके उसको चौराहे के लिए कला बना दे। जैसे चिड़ियों का अगर हम लोग प्रैक्टिस करें तो ये जैसे चिड़िया है तो चिड़िया का भी अलग अलग फॉर्म है और उसको किस तरह से देख सकते हैं कि या उसके चेहरे का या बदन का जो हिस्सा है या पंख उसको भरते हैं। First of them, black colors is very important. Without black, जैसे कि fine art में तो हम लोग किसी भी colors के साथ start कर सकते हैं। Right form जब भी start करेंगे, any form, तो हम लोग सबसे पहले outlining ही करेंगे। This is the first process. हम एक बार कैमरा से दिखा देते हैं अलका जी क्या कर रही हैं ताकि बच्चे लोग भी उस तरह से कर सकेंगे। आउटलाइनिंग ब्लैक से आउटलाइनिंग कर रही हूँ मैं फर्स्ट ऑफ देम भिलवाड़ा स्टाइल भिलवाड़ा सुराई और मैं पशुपति बना रही हूँ और मैं ब्लैक कलर से ब्लैक मैगनीज कलर है काली मिट्टी तो मैं ब्रश के थ्रू इसके बाद फिर मैं इसके बगल में जब ये थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा आफ्टर देन फिर हम इसमें येलो और रेड कलर से वेरी नाइस। एक और बच्ची है समृद्धि 5B से, तो उन्होंने भी एक बहुत प्यारा सा सोराई घोड़ा बनाया है और कभी कभी लोग बोलेंगे कि ये कभी कुत्ता जैसा दिखता है, कभी घोड़ा जैसा दिखता है, कभी बैल जैसा दिखता है, कभी डायनासोर जैसा दिखता है, लेकिन उसे कभी बुरा नहीं मानना है या डिस्करेज नहीं होना है क्योंकि वो अलग अलग तरह से वो हम लोग अपने पशुपति को दिखा रहे हैं या लॉर्ड ऑफ एनिमल्स या गॉड ऑफ एनिमल्स को दिखा रहे हैं। क्योंकि आपका हमारे देश में राजस्थान गुजरात की तरफ एक और ट्राइब है जिनको पिठोरा पेंटिंग बोलते हैं और पिठोरा भी वो इस तरह से घोड़ा बनाते हैं और उसके पीठ के ऊपर में एक आदमी होता है, होर एक आदमी को बोलते हैं और पीछे कंधा को बोलते हैं, तो एक आदमी जो किसी चीज के कंधे का सवारी लेकर आगे जा रहा है, तो किसी चीज का हम सवारी अगर लेते हैं सिग्निफिकेंट कि हम लोग एनिमल्स का सपोर्ट लेके एग्रीकल्चर करते हैं तो दिस इज द सेम। पिठोरा जो पेंट है उसको लोग वही कहते हैं कि पिठोरा जो भगवान है जो पिठोरा आर्ट में भी बनाया जाता है वो पीठ मतलब कंधा हो गया और होर एक आदमी को बोलते हैं जैसे बिरहोर एक आदमी को बोलते हैं, तो पिठोरा मतलब एक आदमी जो किसी चीज का पीठ में या किसी चीज के कंधे में बैठ करके किसी चीज का सहारा लेकर के आगे जा रहा है। तो सोराई में ये पिठोरा पेंटिंग नहीं है लेकिन ये सोराई घोड़ा बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो समृद्धि का भी बहुत सुंदर था। आप समृद्धि वो पेंटिंग के आसपास इर्द गिर्द में फूल पत्ती बना करके भी उससे भर सकते हैं वो और भी कंप्लीट लगेगा। जैसे अलका मैम जैसे अभी ये बनाई है आप इसके ऊपर में ब्लैक के बगल में एक रेड आउटलाइन करेंगी
और कभी कभी जैसा अगर आपका ये सब जगह खाली बच रहा है तो इस सब में आप फूल बना सकते हैं, पत्ता फूल कोई भी फॉर्म्स डाल सकते हैं, जैसे ऐसे कर सकते हैं। हम लोगों को स्पेशली जब हम लोग सुराई बनाते हैं पेंटिंग्स में, वो किसी भी मीडियम में हो, तो वहां पर हम लोगों को थोड़ा जो आर्टिस्ट हैं जो सुराई पेंटिंग के पर, उनका इमोशन को भी थोड़ा सा वैल्यू देना है, इम्पोर्टेंस देना है, तो ट्राई करना है कि उनके ही अकॉर्डिंग हम लोग पेंटिंग को जहाँ भी ड्रॉ करें तो उनके हिसाब से करें, ताकि उनका फीलिंग्स जो हर्ट ना हो। हमारा पेंटिंग है ड्राइंग करके खुद स्टाइल में बना रहा है, बहुत डिफरेंट होता है, हम लोगों को उनका पेंटिंग ताकि कल को जब वो ये पेंटिंग को कभी देखे तो उनको लगे कि मेरा काम का कॉपी नहीं हुआ है, बल्कि मेरा काम को ही वो लोग दिखाने का प्रयास किए हैं, ये बनाने का प्रयास किए हैं। हम लोगों को इस तरह से न्यू जनरेशन को सपोर्ट करना है, ताकि ये जो आर्ट है, जो हम लोगों का ये सुराई हमारे स्टेट का जो स्टेट आर्ट है, ट्रेडिशनल फॉर्म आर्ट, फोक आर्ट है, इसका जो अपना आइडेंटिटी है वो बना रहे, ज्यादा से मोर के को लोग इसके बारे में अवेयरनेस हो, क्योंकि जैसे हम लोग देखते हैं रांची टाउन में, शहर में, हजारी बाग में, और इस स्टेट जिला में, तो जो सुराई को जिस तरह से रिप्रेजेंट किया गया है वो बिल्कुल ही रॉन्ग है और बहुत गलत मैसेज जाता है कि हमारा स्टेट आर्ट है, तो उसको हम लोगों को उसको ओरिजिनलिटी के साथ ही रिप्रेजेंट करना चाहिए, स्पेशली कलर्स के साथ। फिगर्स चेंज हो सकते हैं, नो प्रॉब्लम, बट कलर्स एटलीस्ट हम लोगों को कैरी ऑन करना चाहिए। ये हमारे राजस्थान मिट्टी की बात है, क्योंकि लाल मिट्टी जो होता है वो एक मौलिक कलर है, yes. जो आपका रक्त या खून भी लाल होता है और वो जीवन का प्रतीक होता है, कोई भी चीज जीवन है तो वो मरता भी है, तो काला जो होता है वो मौत या डेथ का, किसी भी चीज का अंत का प्रतीक होता है, और सफेद जो है वो आपका राग पूर्वजों का जो एंसेस्टर्स का प्रतीक होता है, तो काला लाल और सफेद का रंगों का भी महत्व है और उसका भी मीनिंग है। लाइनिंग करना है जो कलर ड्राइंग कर रहे हैं तो कुछ नहीं कर रहा, एक फिगर जैसे लोग को लाइनिंग ले रही हूँ, उसको ऐसे उसको हम लोग को लाइनिंग के थ्रू उसको फिलअप करते चले जाना है रेड और येलो से, और फाइनली जब कंप्लीट हो जाएगा फिर हम लोग इसको व्हाइट कलर से डेकोरेट करेंगे। वेरी सिंपल आर्ट फॉर्म, तो यही इसका है कि आर्ट इज इस आर्ट के साथ इंटेंस ये भी है, कभी वैल्यू थिंग्स इसलिए भी ये है, और इसको जी आई टैग भी इसलिए ले भी मिला है, तो इसका डाइवर्सिटी के कारण इसका अलग अलग डायमेंशन, इसका अलग अलग स्टाइल, और मे बी वन यूनिक थिंग अबाउट दिस आर्ट, दिस इज ए टोटली वेर एम्पावरिंग आर्ट, सिर्फ गाँव में महिला लोग ही आर्ट को करते, पुरुष लोग सपोर्ट करते हुए एग्रीकल्चर को, बट सिर्फ जो महिला है वो लोग ही आर्ट को करती हैं और करते आ रही हैं, तो दिस इज अ वेरी यूनिक अबाउट दिस आर्ट, ये बहुत यूनिक है कि जैसे हम लोग देखते हैं मधुबनी या कोई भी ट्रेवल आर्ट को हम लोग जब देखते हैं सुराई और कोवर कुछ कोई भी ऐसा आर्ट है कि जहाँ वुमेन एम्पावरमेंट का उतना वैल्यू है, तो सुराई और कोवर स्पेशली वुमेन एम्पावरमेंट सिर्फ महिला लोग करते हैं, तो ये अपने आप में बहुत यूनिकनेस है, तो इसलिए इसका वैल्यू और बढ़ जाता है कि चलो कोई तो ऐसा फील्ड है कि जहाँ मणिपुर हमारे गांव की सिंपल महिलाएं जो है गांव की, उन लोगों का इसमें काफी
कंट्रीब्यूशन इस आर्ट को यहाँ तक पहुंचाने में है, तो ये इसलिए भी यूनिक है। और जब इसका जीआई टैग भी मिल रहा था तो हम लोगों से जब ये क्वेश्चन किया गया तो इसका यूनिकनेस बताइए, तो हमने यही बताया था कि दिस आर्ट इज फुल। सरिता आप लोग बनाए हैं तो आप अपना पेंटिंग दिखा सकते हैं कुछ लोग, शेयर करेंगे हम लोग देख रहे हैं। वेरी नाइस, आप ये एक लार्ज पेपर में बनाए हैं। अभी आप इसका टेल नहीं बनाए हैं, टेल भी बना सकते हैं और उसका बॉडी जो बनाए हैं उस बॉडी के अंदर में आप लाइंस फिल कर सकते हैं सचिता, एंड सर्कल्स बना सकते हैं। सो देन दैट हॉर्स राइडर जो है ये पशुपति इट विल बी कंप्लीट। एक बार ब्लैक का जो आउटलाइन है आप चाहते तो उसको आप मोटा भी कर सकते हैं और उसके बाद रेड आउटलाइन एंड येलो आउटलाइन कर सकते हैं। वेरी नाइस, बोल्डली बनाइए, बहुत सुंदर है सचिता, थैंक यू। और किसने बनाया, वैष्णवी बना रही हैं? सो यू कैन सी ऑफ सानिया मोदी, सानिया का ना, आई एम जस्ट स्क्रोलिंग थ्रू, राइट। दीक्षा रानी एंड देबोलिना आल्सो, हाँ दीक्षा एंड देबोलिना आल्सो। Sanya's also very nice. Sanya, I suggest ki all the lower part of the feet area jo hai, there you can make a crepe and you can put flowers. It look more complete. Kabhi-kabhi you can complete the painting by decorating it with flowers. So I'm just putting in front of the camera some image for you to see. So you can paint flowers like this around the image. दिख रहा है ना, ये फ्लावर्स जैसा है, तो वेरी सिंपल पैटर्न है। यू कैन जस्ट पुट योर इमेजिनेशन टू इट कि एक ब्लैक से आप कोई भी पत्ता या फूल बना लीजिए, ब्लैक का आउटलाइन बना लीजिए और फिर उस ब्लैक के इर्द गिर्द में आपको रेड और व्हाइट डालना है या येलो डालना है, तो लाइक दैट। जैसे ये तो घर के दीवार में बना है तो यू कैन सी कि वो घर का दीवार है और इसका पिंडा है जहाँ नीचे में बैठे है, और ये काफी बड़ा पेंटिंग है, मैंने ये 4 feet by 4 feet एक जितना चौड़ा लंबा आदमी खड़ा होता है और इस तरह से वो पूरा वो दीवार को पौधा के ट्री ऑफ लाइफ बोलेंगे, जिसमें कि एक प्लांट है और उस प्लांट में ढेर सारे लीव्स हैं, फ्लावर्स हैं, बर्ड्स बैठे हुए हैं और वो बस सिंपल रेड लाइन, व्हाइट लाइन और ब्लैक लाइन के माध्यम से ये इस तरह से बनाए हैं और उसको सजाने के कभी कभी व्हाइट का या ब्लैक का बूंदा दे दिए। तो ये पैटर्न या इस तरह के पैटर्न आप अपने पशुपति को खड़ी करने के लिए उसके खाली जगह भर सकते हैं। फाइनली ये कंप्लीट है, लास्ट में अब मैं इसको डेकोरेट कर रही हूँ व्हाइट पूरी मिट्टी से, व्हाइट व्हाइट कलर आप एक्रेलिक भी यूज कर सकते हैं, जैसे यहाँ हमारे पास ये व्हाइट एक्रेलिक है या फैब्रिक पेंट। अभी हम लोगों का 1 घंटे का समय हुआ है और उम्मीद करते हैं कि बहुत बच्चे लोग अपने अपने इमेजेस के जो आउटलाइन होता है फॉर्म का वो बहुत हद तक कंप्लीट कर दिए होंगे, कुछ लोग अपने पेंटिंग्स को शायद कंप्लीट करने के स्तर पे होंगे। तो बीच बीच में आप लोग का ध्यान ना करते हुए, चूंकि एक कॉन्वर्सेशन कंटिन्यू रखना है आप लोग के साथ में, हम लोग कुछ कुछ इमेजेस दिखाएंगे और आपको आपका रुचि इस सब्जेक्ट से, इस ट्रेडिशनल ट्राइबल फोक आर्ट पेंटिंग से भी बना करके रखेंगे। हम लोग कोशिश कर रहे हैं हम लोग आपको एकदम जो ऑथेंटिक पर आपके लिए के साथ में शेयर करें, और जिस तरह से गांव में वो लोग करते हैं हम लोग सेम वही प्रोसेस के साथ करें।
उन्हीं के स्टाइल में। आप लोग बच्चे लोग जो क्लास फिफ्थ से लेकर के नाइन्थ तक है, तो जैसा आपको कल बता रहे थे कि ये जिंची का किताब था ना, ट्राइबल आर्ट इन इंडिया, तो जिंची और कोयोको वो पूरे देश घूम रहे थे, तो ये बुक में ये लोग बहुत सारे आर्ट को कवर किए थे। तो वार्ली पेंटिंग जो होता है वो आपको जानना जरूरी है कि अलग अलग तरह का पेंटिंग में कैसे हमारा सोहराय कोवर अलग होता है। तो ये आपका जो पेंटिंग है ये वार्ली आर्ट हो गया, और वार्ली लोग का गांव जो है धानू, ये महाराष्ट्र में है, बॉम्बे से ऊपर महाराष्ट्र का जो डेक्कन प्लेटू का एरिया है, और वहाँ लकड़ी के टाट के घर में ये लोग लाल मट्टी के ऊपर में सफेद रंग से ये ट्रायंगुलर फिगर्स हार्वेस्ट के लिए बनाते हैं। तो वार्ली आर्ट आपको बहुत जगह दिखेगी, और आप देखते के साथ बोलेंगे कि ये वार्ली पेंटिंग है। और जीवा सिंह शुमा इसके बहुत फेमस आर्टिस्ट थे, अभी अनिल वैनगार्ड और बहुत सारे लोग इस आर्ट के महारत बन गए हैं। वार्ली पेंटिंग में ट्रायंगुलर फिगर्स आपके होते थे, और ये लोग भी अपने पूरे दुनिया को, खेती को और कंटेम्प्रेरी पीरियड के गाड़ी इस तरह से बनाते थे। तो ये वार्ली पेंटिंग है। तो इस तरह का पेंटिंग अगर आप सोहराय पेंटिंग के बीच में कर देंगे तो वो गलत हो जाएगा। तो सोहराय पेंटिंग अलग है, वार्ली आर्ट कम्प्लीटली अलग है। हम लोग को अपना स्टेट का आर्ट को प्रमोट करना है। जैसे आपको बता रहे थे पिठोरा पेंटिंग, इस बार एक पद्मश्री मिला था एक लाडो बाई को, तो वो इस तरह से पिठोरा पेंटिंग बनाती थी। और पिठोरा आर्ट जो है उसमें भी जैसे घोड़े का एक फॉर्म है और उसके ऊपर उनका जो राजा है पिठोरा राजा वो बैठते हैं, और पिठोरा पेंटिंग जो है वो सात आठ तरह का घोड़ा का वो लोग पेंटिंग बनाते हैं, और अपने पूरे घर के दीवार में इस तरह से वो पिठोरा पेंटिंग करते हैं। तो पिठोरा का भी घोड़ा होता है वो कम्प्लीटली दूसरा होता है। तो ये बुक में आपको उसके पिठोरा पेंटिंग के अलग अलग इमेजेस दिख सकते हैं। तो पिठोरा आर्ट सोहराय आर्ट से अलग है। ये भिल है, भिल भी पशुपति के ही जैसा एक घोड़ा बनाते हैं, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ भिल में लोग काला रंग करके उसके ऊपर बूंदा बूंदी कर देते हैं। तो भिल लोग अपने मटके घर में इस तरह से उन लोग अपना, हाँ तो बच्चे लोग जाना भी जरूरी है कि किस तरह से अलग अलग आर्ट है ना। तो ये भिल्लो का आर्ट है, और ये मंडना करके राजस्थान में एक आर्ट है, वहां भी मट्टी के घर है, लेकिन लाल मट्टी में वो लोग सिंपली सफेद रंग से इस तरह से बहुत सुंदर से वो पेंटिंग करते हैं मोर और चिड़िया का। तो कोई जरूरी नहीं कि आपके पास बहुत सारे रंग होना जरूरी है ना। ऑलमोस्ट मैंने 1 आवर में एक छोटा सा ये पेंटिंग को मैंने कंप्लीट किया। सी ये सिंपल सोहराय मोटिव्स है, और भिलवाड़ा स्टाइल है, जिसमें कि मैंने आदित्य जो वहां से मैंने ये को मैंने यूज किया उनके स्टाइल में। तो ये भिलवाड़ा पशुपति है, भिलवाड़ा और सोहराय है डिफरेंट, क्योंकि उनका तो जो ये चूंकि दिस इज अ म्यूरल आर्ट, तो उनका घर जो मट्टी का वो वहां से बहुत बड़ा बड़ा होता है म्यूरल, तो डेफिनेटली उनका फिगर काफी बड़ा होता है। तो वो उनका स्टाइल को छोटे से पेपर में करना है तो थोड़ा सा तो डिफरेंसेज आएंगे, उनका सारा फिगर्स को कैरी ऑन करना पॉसिबल नहीं इतने छोटे पेपर में। बट सोहराय का बात जब भी आता तो आप लोगों को ये थिंकिंग पर रखना है कि दिस इज अ बोल्ड आर्ट, उसमें परफेक्शन लाइनिंग और इसको परफेक्ट करने का कोई जरूरत नहीं है। अगर कुछ भी कोई आता है कुछ भी डिफरेंट होता है, तो कभी ऐसा होता है कि आर्टिस्ट है तो उनका कभी आप देखोगे कि वो कोई जानवर बना रही है फिगर्स एनिमल्स फॉर्म ड्राइंग कर रहे हैं तो उनको वो कंप्लीट नहीं कर पाती हैं, कभी उनका तीन पैर ही रह जाता है। तो परफेक्शन इज नॉट मस्ट, उस टाइम आर्टिस्ट के दिमाग में जो उनका निर्देशन रहता है वो उनको उस तरह से वो फुलफिल करती है। और नेचुरल, चूंकि दिस इज अ नेचुरल एलिमेंट्स, नेचुरल चीज से बना हुआ है, नेचुरल पट्टी से बना हुआ है और नेचर से रिलेटेड आर्ट है, इसमें एनिमल्स फॉर्म और स्पेशली बर्ड्स फॉर्म और प्लांट्स का काफी इम्पोर्टेंस है। कोई भी सोहराय पेंटिंग में फ्लावर्स का काफी इम्पोर्टेंस रहता है, तो फ्लावर्स तो हमें डालना ही है। एक मिनट पहले अभी ये तो काफी
एक्सपीरियंस आर्टिस्ट हैं पार्वती देवी और उनके जैसे काफी लोग, तो उनका डेफिनेटली उनका काम तो तुरंत हम लोग कॉपी करना इतना इजी नहीं है, आसान नहीं होगा, थोड़ा हम लोग को टाइम लगेगा, बट हम लोग उनके जैसा उनके अकॉर्डिंग टू उनके जैसा हम लोग कुछ करने का कोशिश कर सकते हैं और हम लोग सुराई के सुराई आर्ट को हम लोग इस तरह से सपोर्ट कर सकते हैं, प्रमोट कर सकते हैं, जैसे बाकी स्टेट अपने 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 स्टेट अपना अपना ट्रेडिशनल आर्ट को फोक आर्ट को लोग जिस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं और उसको जिस तरह से लोग सपोर्ट प्रमोट करते हैं, हम लोगों को वी हैव सूड कि हम लोगों को भी अपने राज का जो सिंपल विलेज आर्ट है उसको किस तरह से हम लोग प्रमोट कर सकते हैं, हम लोग स्कूल पार्टिसिपेट कर रहे हैं अपना, तो ये हम लोगों के लिए बहुत ही अच्छा मोमेंट्स है, बहुत ही अच्छा बात है कि हम लोग को मौका मिल रहा है, अवसर मिल रहा है कि हम लोग। हाँ, सोफिया भी बहुत सुंदर अभी एक पेंटिंग कंप्लीट की है और सोफिया का पेंटिंग में भी बस अभी रेड कलर डालना बाकी है और हाँ सोफिया वेरी वेरी ब्यूटीफुल पेंटिंग एंड इसमें हमको बस आपका लग रहा है कि यू जस्ट हैव टू नॉट डू द रेड एंड द येलो ओकर एंड उसके टेल के पास में या मुंह के नीचे कहीं अगर खाली लग रहा है यू कैन मेक अ प्लांट और फ्लावर गोल भी गोला भी बना इस तरह का फिगर्स वो लाइक दिस आप ये भी डालते इस तरह का वो लोग सिंबल्स बना सकते हैं सिंबल्स जो सर्कल होता था इट वाज अ साइन ऑफ मदर गॉडेस तो एक्चुअली जो सोराई पेंटिंग में जहाँ भी सर्कल्स मिलते हैं तो वो हम लोग बोलते हैं इट इज द साइन ऑफ मदर गॉडेस क्योंकि इट इज रिप्रेजेंटेशन ऑफ ब्रेस्ट या मिल्क एंड प्रोडक्टिविटी तो सर्कुलर फॉर्म्स जो होते हैं सोराई पेंटिंग में इट इज द साइन ऑफ मदर गॉडेस तो सर्कल्स कभी कभी कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स हो सकते हैं उस सर्कल के अंदर में क्रॉस जैसे अभी अलका मैम ने दिखाया वैसे हो सकते हैं और सोराई के कुछ और इमेजेस आपको घर के दीवार के दिखा रहे हैं तो आप लोग को समझ में आएगा कि आर्ट गांव में अगर बनता है तो कितना खूबसूरत लगता है क्योंकि पूरे बड़े बड़े घर के दीवार अभी तो हम लोग छोटे छोटे A4 साइज के कागज में बना रहे हैं लेकिन आप अगर सोचो कि ये एक घर का दरवाजा है और उस घर के दरवाजे जितना ऊंचा उनको एक ट्री ऑफ लाइफ बनाना है और एक छोटा सा कैटल है जो गाय है या बैल है उसके कंधे पे वो ट्री ऑफ लाइफ जो है वो सपोर्टेड है तो ये एक इमेज है आपके सामने में आप देख सकते हैं दरवाजा के बगल में एक टोकरी लगा हुआ है और आप ये इस तरह की इमेज ब्लैक लाइंस बना सकते हैं पहले और उसके बाद उसके अंदर या बाहर रेड एंड व्हाइट लाइंस भर सकते हैं तो ये आपका चूंकि कोई भी पेपर आप खरीदते हैं वो ब्राइट व्हाइट होता है तो उस ब्राइट व्हाइट पेपर को आप जैसे हम लोग सजेस्ट किए कि उसका एक बेस कलर तैयार कर लीजिए मतलब उसका बैकग्राउंड कलर और बैकग्राउंड कलर के लिए जैसे हम बताएं कि गोबर होता है काउडंग काउडंग का पानी भी आप यूज कर सकते हैं कहीं से थोड़ा सा गोबर लेकर के उसको एक ग्लास में मिक्स कर लेंगे तो काउडंग का पानी हो जाएगा काउडंग इज नॉट अ बैड थिंग या डर्टी थिंग या हार्मफुल थिंग एक तरह का वो एंटीसेप्टिक भी होता है इसलिए घर के दीवार से लेकर के जमीन तक पूरे गांव के घरों में गोबर या काउडंग से वो लोग नीपते हैं क्योंकि वो एक बहुत हीलिंग प्रोडक्ट है वो हम लोग को उससे कोई घिना या घृणा नहीं करना चाहिए और अगर आपका वो व्हाइट पेपर के बैकग्राउंड में आप काउडंग का जैसा हमने बताया मिट्टी से नहीं मिलेगा ना शहर के बच्चों को नहीं मिला अगर काउडंग नहीं मिला तो आप कोई भी कलर का एक बैकग्राउंड तैयार कर लेंगे या ब्राउन पेपर भी खरीद सकते हैं और उसके ऊपर में ब्लैक रेड एंड व्हाइट से पेंटिंग करेंगे तो इस तरह का इफेक्ट आएगा व्हाइट में अगर थोड़ा सा हल्का रेड आप मिलाकर तो, कलर बना सकते हैं और उससे फिर आप बेस और बॉर्डर के एरिया जैसा होता है ना कोई भी आप अगर पेंटिंग बनाते हो तो उसके ऊपर में आप इस तरह से देख रहे हैं कि बॉर्डर बना हुआ है तो ये बहुत ही सिंपल बॉर्डर का एक टेक्निक है जिसमें एक ट्रायंगल है और एक ट्रायंगल को ब्लैक और एक को रेड ऐसा भरते चले गए और उसके ऊपर में भी एक ट्रायंगल बनाए हैं रेड में जिसको वो कलर से नहीं भरे तो कोई भी पेंटिंग का बॉर्डर भी आप चाहते हैं तो उसका चारों तरफ में दे सकते हैं इस तरह के पैटर्न्स के साथ में क्योंकि ये बॉर्डर का जो पैटर्न होता है क्योंकि घर के दीवार बड़े बड़े होते हैं आप देख सकते हैं यहाँ एक बहुत बड़ा घर का दीवार है ये इनफैक्ट दो घर है एक पीछे है ये आगे है
और इस बड़े घर के दीवार के पेंटिंग के ऊपर भी बॉर्डर में ये लोग इस तरह से आपका डेकोरेशन किए हैं। तो कल से लेकर आज तो हम लोग का सेकंड सेशन है, सेकंड है, तो आई एम श्योर कि काफी कम टाइम में हम लोगों को एटलीस्ट सुराई का कुछ पैटर्न्स, स्पेशली जो भिलवाड़ा स्टाइल है, भिलवाड़ा सुराई है, उसके बारे में हम लोगों को थोड़ा सा तो डेफिनेटली हम लोग फेमिलियर हुए हैं कि एटलीस्ट सुराई जो भिलवाड़ा स्टाइल है, ओरिजिनलिटी क्या है, किस तरह का किस कलर्स बनते हैं, किस स्टाइल में बनते हैं, इसमें लाइनिंग का क्या वैल्यू, कलर्स का क्या वैल्यू है, और पशुपति का क्या वैल्यू, थोड़ा तो हम लोग हुए डेफिनेटली जो हम लोग अब नेक्स्ट कभी भी शहर में निकलते हैं और जब भी वालों पे देखते हैं जो रांची के खासर नगर पालिका के थ्रू बना है, जो कुछ आर्टिस्टों ने बनाया है और उन्होंने सुराई के नाम से उनको रिप्रेजेंट करते हैं, तो डेफिनेटली हम लोगों को लगेगा कि नहीं ये ओरिजिनल आर्ट नहीं है, ओरिजिनल सुराई, ओरिजिनल सुराई जो हम लोग अभी कर रहे हैं दिस इज ओरिजिनल, तो डिफरेंसेस तो हम लोग अब कर पाएंगे आई थिंक, और इन फ्यूचर हम लोग कभी भी रिप्रेजेंट करेंगे आर्ट फील्ड में, आर्ट आर्ट सेक्टर में, बाकी अगर हम लोग नेशनल लेवल पर कभी भी हम लोगों को ऐसा अपॉर्चुनिटी मिलेगा कि आप लोग, अगर आप लोगों से कहा जाएगा कि आप अपने स्टेट आर्ट को रिप्रेजेंट करो और उसके बारे में आप लोग हम लोगों को उसका वैल्यू बताओ, तो आई थिंक कि आप में से हर कोई जब इन फ्यूचर कभी आपको इस तरह का अपॉर्चुनिटी मिलेगा, अवसर मिलेगा, तो आप लोग काफी बोल्डली और काफी ऑनेस्टली सुराई के बारे में आप लोग उसको रिप्रेजेंट अच्छे से कर पाओगे आई थिंक। अब हम लोग कुछ और पेंटिंग भी देख सकते हैं। हाँ, अगर वो कंप्लीट आप लोगों का हो गया तो हम लोग फिर थोड़ा दूसरे स्टाइल का सुराई को भी, क्योंकि जस्टिन सर, हम सर ने सिटी, एक मिनट वापस चला गया गलती से एक बटन। सो फिर हम लोग नेक्स्ट इमेज पे जाएंगे, नेक्स्ट अनदर विलेज। एक्सक्यूज मी मैम, वीडियो स्टॉप हो गया, वीडियो नहीं आ रहा है। हाँ हाँ, एक मिनट, वो yes, now it is visible. So I think कि हम लोगों को we should, मतलब हम लोगों को आगे बढ़ना चाहिए। I think कि हर कोई जो paintings वो बाद में भी आप complete कर सकते हो, क्योंकि time भी हम लोगों को अब next image पर जा सकते हैं। So right का sir ने बताया, sir ने बताया और Justin sir ने बताया कि इसके काफी so many diversity dimension, इसके अलग डायमेंशन में जाते हैं, अलग ट्राइब्स के, अलग विलेज के सुराई वो लोग किस तरह से बनाते हैं, उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर सकते हैं और उसको फिर हम लोग वर्कशॉप में कंप्लीट कर सकते हैं नेक्स्ट इमेज। एक्सक्यूज मी मैम, आपकी वॉइस नहीं आ रही है क्लियर। हाँ, एक बार कुछ बोलिए हल्का। हेलो, एंड नाउ वीडियो आल्सो गॉन। हाँ, वो पता नहीं, मेरा फोन हीटेड हो जा रहा है। हम कुछ नहीं किए, एक बार छोड़ देने से ना, तो मेरे फोन से कर दो। हाँ, करो लॉगिन, इससे कर दीजिए। Yes, yes, now it's visible. फिर चला गया? Yes, again gone. अभी तो क्या हो गया? एक मिनट, हम अलका मैम के फोन से करते रहे।
ये आप ही तो कनेक्ट कर दीजिए ना, आप कनेक्ट क्या हो रहा है? हाँ जी कुछ नहीं किया था, हाँ ये अपने चला जा रहा है। कहाँ पर है ये आपका लिंक? आपको कनेक्ट करना होगा, अपने चला गया था। देखो हम कुछ नहीं, अब अलका मैम एक और पेंटिंग को दिखाएंगी, एक और फॉर्म की। वो हम लोग जो स्टाइल में कर रहे हैं भिलवाड़ा स्टाइल, आई थिंक की इस इमेज को हम लोग कल से, कल भी किया, आज भी किया, तो आई थिंक की स्टूडेंट्स जो जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं उनको ये फिगर्स अच्छे से समझ में आ गया है, और वो बाद में भी अगर उनका इनकम्प्लीट है तो वो बाद में फिनिश कर सकते। आई थिंक कि हम लोगों को नेक्स्ट इमेज और नेक्स्ट हम लोग का जो विलेज है तो उसके जो अलग स्टाइल है सोराय का, जो अलग डाइवर्सिटी है, उसमें हम लोग नेक्स्ट आगे बढ़ते भी सोच। ओके अगेन नॉट विजिबल, अगेन वीडियो इज नॉट कमिंग सर। एक मिनट कर रहे हैं। हाँ ये अब आ रहा है अलका मैम का, वो किसी का भी रहे। Yeah, it's visible, sir. Yes, sir. बताइए। थैंक यू। I think this is a complete, तो जितने भी participants हैं, students हैं, I think कि वो उनका हो चुका है लगभग। इसी पे देखो आ रहा, तो ये figure मैंने आज draw किया और I think कि students ने भी अपना अपना figures को complete कर लिया होगा, और इसमें भी अगर किन्हीं का complete नहीं हो पाया तो no worries, आप उसको बाद में भी उसको fill-up कर सकते हो, ये सारी में इसको लाइनिंग के थ्रू आप इसको कंप्लीट करके आफ्टर देन जब वो ड्राई हो जाए तो उसमें आप व्हाइट कलर से, जो व्हाइट फैब्रिक से, आप उसको स्पॉट से, मतलब आप उसको डेकोरेट कर सकते हैं। वो जरूरी भी नहीं है कि आप उसको करें, व्हाइट बहुत मस्ट नहीं है, वो नहीं भी करने से सिंपल ही रह सकता है। तो फिर आई थिंक कि हम लोगों को आगे बढ़ना चाहिए क्योंकि टाइम जो हम लोगों का सेशन का टाइम है अब वो एटलीस्ट वन एंड हाफ टाइम कम्प्लीट हो गया, तो हम लोग अब नेक्स्ट इमेज में चलते हैं, नेक्स्ट विलेज और नेक्स्ट सोराय का जो नेक्स्ट डाइवर्सिटी है, डायमेंशन है, उसमें हम लोग अब अपना स्टार्ट करेंगे वर्कशॉप, और उसके बारे में हम लोग अच्छे से पेंटिंग्स को पहले देख लेते हैं कि विलेज में उनका कौन सा। तो नेक्स्ट जो इमेज आपको दिखाई दे रहा है, दिस इज उरिया, सॉरी ओरिया विलेज, ये उड़िया विलेज का गांव है और उसका म्यूरल का पेंटिंग को आप देख पा रहे हो, ये भी एक स्टाइल है सोराय का और ये उड़िया स्टाइल का सोराय है, और ये ट्राइब्स भी सेम कुर्मी महतो है, बट इनका विलेज के कारण, विलेज ओनली फॉर विलेज डिफरेंसेस आ जा रहा है उनका स्टाइल मोटिव्स, उनका जो भी सिंबल्स है। ओके तो भिलवाड़ा में आप जाएंगे तो आपको सिर्फ वो स्टाइल मिलेगा, बट अगर आप उरिया जो हजारीबाग से साउथ ईस्ट में एक विलेज है चुचू ब्लॉक में, उसका नाम, उस गांव का नाम है उरिया, जहाँ पर
उर्मी महतो और राणा ट्राइब्स के लोग रहते हैं. ये दिस इज वेरी प्रिमिटिव आर्ट और ये आर्ट को अपने घरों की दीवारों पर मट्टी से करते हैं, बट इनका स्टाइल बिल्कुल अलग है. तो बिकॉज ऑफ आई थिंक के हम ट्राइब्स के आधार पर नहीं बोल सकते हैं, आई थिंक कि वो एरिया के हिसाब से ये जो इसका स्टाइल है सोराई का वो चेंज होता चला जाता है. तो दिस इज ए वेरी यूनिक अबाउट दिस आर्ट. तो हम लोगों को इतना डिटेलिंग में हम लोगों को सोराई के पैटर्न्स के बारे में जानने का अवसर मिल रहा है, दिस इज ए वेरी इम्पोर्टेंट. और ये जो पैटर्न्स हैं जैसे हाथी का है या बिल्ली का है, ये एक कपड़े का पोता होता है, मतलब कपड़े का जैसे चिथड़ा होता है, उसको वो सफेद रंग की चरक मट्टी में डाल देते हैं और फिर वो चरक रंग से वो कपड़े का पोथा से वो उसको पोतना करते हैं और एक स्टेंसिल बनाते हैं जो करीब 3 इंच या 4 इंच वाइड होता है. तो जैसे ये हाथी है या ये बिल्ली है, तो ये सब जो है ये 3 इंच 4 इंच वाइड एक स्टेंसिल है और उसके बाहर अंदर में वो फिर काला और सफेद रंग से पोतना भरते हैं. तो जैसे कि इसमें भी सेम प्रोसेस होते हैं. जैसे कि पहले तो वो लोग दीवार को तैयार कर लेते हैं, घरों के मिट्टी को दीवार को. तो हम लोग जो दीवार में जैसा करते हैं सेम प्रोसेस पेपर में भी होगा और कैनवास में भी होगा. तो हम लोग इसके लिए पहले हैंडमेड पेपर ले लेंगे या सेंचुरी पेपर ले लेंगे या कुछ भी. उसके बाद फिर हम लोग उसको, जैसे कि सर ने बताया कि हम लोग उसको पेपर को, हम लोगों को इसमें बेस डालने का जरूरत नहीं क्योंकि ये पूरी तरह से स्टेंसिल आर्ट है. तो उसमें हम लोग रंगों से इसको भर देंगे. तो बेस आई डोंट थिंक सो कि मस्ट है. तो हम लोग डायरेक्ट ये पेंटिंग को हम लोग पेपर में कर सकते हैं. तो नेक्स्ट उधर ही हूं. दिस इज वेरी ब्यूटीफुल. एक और नेक्स्ट. ये सब उरिया विलेज के गांव के दीवारों का ये म्यूरल पेंटिंग्स है. तो नहीं और नहीं, ये तो लगा स्टाइल है. ठीक. तो आज हम लोग ये ट्री ऑफ लाइफ ये सब बनाएंगे. ट्री ऑफ लाइफ एनिमल्स फॉर्म उरिया स्टाइल. जैसे ये ट्री ऑफ लाइफ हो गया ना, ये ड्यू टू उरिया स्टाइल सोराई को हम लोग अभी अबाउट दिस सेशन में हम लोग उसको करने का ट्राई करेंगे. और उसका प्रोसेस भी बहुत इजी है, नॉट लाइक के भिलवाड़ा स्टाइल. दिस इज ओरिया स्टाइल सोराई. और इसमें कुछ इमेजेस हैं. तो ये आप देख सकते हैं. तो हम लोग डायरेक्ट वॉल से ही करते हैं, वो तो पेंटिंग बना हुआ अभी आप जैसे कल बनाए थे एक और आज हम लोग बनाएंगे. तो यस्टरडे मैंने ओरिया स्टाइल का इमेज बनाया था. वेरी सिंपल फ्लावर्स मोटिव्स और इसमें मैंने पत्ता डाला था. तो इसमें जैसे कि आपका भिलवाड़ा सोराई था, उसमें लाइनिंग का काफी इम्पोर्टेंस था, ब्लैक लाइनिंग का. बट इसमें ऐसा नहीं, ये थोड़ा डिफरेंट होगा. ओके, हम लोग ब्लैक की जगह में व्हाइट लाइन. इसमें हम लोग अब क्या करेंगे, जो हम लोग लाइनिंग जो बनाएंगे फ्लावर्स मोटिव्स का या फिर एनिमल्स फॉर्म का या किसी भी नेचुरल थिंग्स का, तो हम लोग उसमें अब इसमें व्हाइट कलर का ज्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा. तो आपके पास व्हाइट कलर होगा, एक्रेलिक व्हाइट, उसके थ्रू हम डिजाइनिंग को हम लोग ड्रॉ करेंगे. लेकिन क्योंकि आपके पास पेपर भी व्हाइट है तो हो जाएगा, उसके बाद जाता है वो सूखने के बाद वो व्हाइट हो जाएगा प्रॉब्लम. तो विदाउट फिगर्स का हम लोग इसको डायरेक्ट बनाना इम्पॉसिबल है क्योंकि हमारे पास इतना एक्सपीरियंस नहीं है. जो आर्टिस्ट वो डायरेक्ट कर भी लेंगे वो ट्रेडिशनल है, उनके पास काफी एक्सपीरियंस है. बट हम लोग तो पहले फिगर ड्रॉइंग करके ही हम लोग इस आर्ट को कंप्लीट करते हैं. वो ब्लैक वाला दिखाइए, ये बहुत सिंपल फॉर्म है. हम लोग वी शुड ट्राई टू मतलब स्टार्ट मतलब फ्लावर्स मोटिव्स, प्लांट्स मोटिव्स, आफ्टर देन वी डू एनिमल्स फॉर्म. तो ये काफी इजी रहेगा फॉर एवरीवन. तो हम लोग इस तरह से, ये बिल्कुल सिंपल आर्ट है. तो हम लोग ओरिया स्टाइल को हम लोग टू वी गेट स्टार्ट, हम लोग पहले व्हाइट कलर से हम लोग फिगर ड्राइंग करते हैं फ्लावर्स का, जैसे कि इसमें दिया हुआ है. ओके, वो भी बना सकते हैं. नहीं, ये तो कलर मैंने बनाया. यस मान्या, यू वांट टू से समथिंग, यू आर रेजिंग योर हैंड. Yes. Yes. Manya, 5B. Anyone ask any question? Manya, unmute yourself. Yes, ma'am.
Ma'am, I wanted to show the drawing, the painting. Yes. Can you see for this? What's your name once again? Sir Avni. So this is Avni. Wait, I'm just glad Avni. I feel very glad about this. Wow, it's natural. Avni. So I'm raising my hand. No. Yeah, so yeah. I just click on the hand, so I get you? Yes, sir. See, hum log, Alka and me, we are very new to this type of system. So we don't know how to. We are not familiar. Actually, Alka ma'am is not a person. Hand, sir, aap dekh sakte ho, aap apne phone se check kar sakte hai. The hand raised. Alka ma'am is not host, na? So you won't be able to see the hand raised option. वहाँ पे आप क्लिक करोगे तो वो नहीं खुलेगा. No, we scroll करके देख लें. Scroll करके देख लें. ये अवनी बनाई. Okay. Thank you, अवनी. Yeah. Class 7A. Yes. So we can start. We can start the other session. Other session to different types of sorai. This is Oriya style sorai. तो इसमें हम पान पत्ता बनाएंगे क्योंकि पान पत्ता जो होता है very important. मतलब स्पेशली ओडिया वीलेस का जो उनका है, इसमें हम ड्राइंग करते हैं पहले पान पत्ता, उन्हीं का स्टाइल का कुछ हम बनाते हैं, उनके वीलेस का ये उनका स्टाइल का कुछ हम उनको देख के हम ऐसे ट्राई. तो ये पान ये आप देख पा रहे हो विजिबल, तो ये स्टाइल को हम अभी आई थिंक कि हम लोग को इस स्टाइल के पान पत्ता ये काफी दिख भी रहा है और काफी मीनिंगफुल बहुत है. बड़ा वाला भी होता है उसका, ऐसे इतना बड़ा भी बना सकते हैं अभी. हाँ, कोई और चाहे तो वो कर सकते हैं. हम इसको कर रहे हैं फॉर एग्जांपल. तो पहले तो हम उसको ड्राइंग ही कर लेंगे हम लोग भी कैन वी ऑल. ओके, और काफी ये बोल्ड आर्ट है इसलिए डोंट वरी, एवरीवन मतलब इसको कर सकता है. इसमें परफेक्शन लाइनिंग not necessary. आप इस तरह से पेंसिल से आप उसको ड्रॉइंग कर लो. एक बार आपको इसका ये हो जाएगा, used to आप हो जाएंगे तो देन आप डायरेक्टली भी आप इसको कर सकते हो. ये फिगर मैंने बनाया है. अब इसमें व्हाइट जो दूधी मिट्टी है मिल्की क्वीन, आप उसको फैब्रिक व्हाइट फैब्रिक से आपको फिनिश कर सकते हो. इसमें भी देखो सर्कल का काफी इम्पोर्टेंस है, इन्होंने भी सर्कल बनाया है तो यहाँ पर आई एम ऑल्सो डूइंग सर्कल. हम देखते हैं कि सोराई ट्रैवल पेंटिंग में सर्कल का इज वेरी इंपॉर्टेंट रहता है और उसका मीनिंग सर्कल का जैसे कि जसविंद सर ने बताया और नेक्स्ट कभी बुल्लू इमाम सर्विस के बारे में आपको डिटेल में बताएंगे कि सर्कल का क्या इंपॉर्टेंस है. अभी तो हम लोग वर्कशॉप पहले कंप्लीट कर लेते हैं देन. सिंबल ऑफ आवर ओल्ड Sir, your video has been stopped. Hello. Yes, Rajiv. Rajiv, sir, you can continue. Hello. Sir, you are audible, sir. Justin, sir, you are audible.
So your voice is not clear. You can see come up. Oh, my voice is not clear. Rajiv sir, you are co-host now, sir. You can unmute yourself. Rajiv sir. First of them, I am drawing. उसको हम ये जो बिल्कुल simple form है. Am I audible? Yes, sir. You are yes, audible. Sir. Yes, sir. उड़िया स्टाइल का फिगर है जिसमें की पान पत्ती सिंपल पान पत्ती से प्लांट्स उसको में से Sir, your voice is not clear. Ma'am, sir, your voice is not clear. Maybe it's a network issue. Alka ma'am ka baat aa rahi hai. Now it is clear. Sir, you are audible now. Ma'am was not audible. Yes, sir, network issue is there. Alka, throw us the line. We since now both login is also I'm showing different types of images on my camera frame for Justini ma'am. So children can choose whatever they like and start painting instead of black. They can now choose the white color and paint in the white line. This is the Oriya village Sorai. Slowly we will move on to which is the more popular Sorai of the Jorakat village, where you have a lot of plant, animal, birds, deer, elephant, peacock. So those painting are very popular. Hello. And hello. You can very. Yes, Rajiv sir, you are audible. Ha, I have to say this on this much only that all during this 3 hours session. Can we have 5-7 minutes break for students? मैं जस्टिन जी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ बच्चों को 5 मिनट का ब्रेक देना उचित होगा बीच में है ना पूरा 3 घंटे का सेशन है तो 5-7 मिनट का ब्रेक अलका मैम से भी पूछ रहा हूँ हम 5 मिनट का ब्रेक ले सकते हैं क्या कैमरा ऑन करके चाहते हैं जैसे भी दे कैन गो अवे एंड लीव द कैमरा ऑन द पेंटिंग और द वर्क ऑफ द ड्राइंग 10-15 मिनट का ब्रेक ले सकते हैं हम लोग तो कंटिन्यू कर रहे हैं कोई दिक्कत नहीं हम बीच-बीच में कुछ इमेजेस दिखाते रहेंगे बच्चों को ताकि जो बच्चे लॉग इन करके कैमरा देख रहे हैं तो दे कैन गेट डिफरेंट टाइप्स ऑफ विजुअल्स दे नीड नॉट लॉग आउट जी दे नीड नॉट लॉग आउट दे कैन नीड नॉट लॉग आउट हाँ वो सिर्फ वीडियो ऑडियो दोनों ऑफ करके भी जा सकते हैं वीडियो भी ऑफ करके जा सकते हैं राइट जी जी ऑडियो वीडियो ऑफ करके जा सकते हैं और वो एक टाइम हमें बता देना ज्यादा अच्छा होगा कि बाय दैट मिनट बाय दैट टाइम दे शुड ज्वाइन अगेन और आगे के भी सर मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि कल परसों के भी जो हमारे सेशंस होंगे 10:30 पे हम लोग एक 10 मिनट का ब्रेक रख सकते हैं बीच में 3 घंटे के बीच में 10 मिनट्स का ब्रेक ले तो अच्छा रहेगा बच्चों के लिए जी थैंक यू तो अभी हम लोग एक छोटा ब्रेक 10 मिनट्स का करें वी विल रिज्यूम डेफिनेटली बाय 10:45 वी ऑल शुड लॉग इन हाँ
Okay, students, you can take break for 10 minutes. After 10 minutes at 10:45, just log in again, okay? Take a break.
Sir, it's 10:45. We can start now. Yes, all the students may switch on their videos. Justin, sir, we can start now. Alka ma'am, we can start now. Alka ma'am, am I audible, ma'am? Yes, ma'am, you are audible. Alka ma'am and sir, we can start our session now. These people are very dramatic और इनका जो ये आर्ट फॉर्म है ये काफी फेमस तो ज्यादा नहीं है बट ये काफी पुराना कल्चर है और हम लोग इसको इस आर्ट को आज हम लोग अपने आर्ट फॉर्म में करें तो इसमें मस्त है कि जैसे कि हम इससे पहले जो हम लोग सेशन किए भीलवाड़ा विलेज था तो उनका स्टाइल को हम लोग जो हम लोग कॉपी किए तो उसमें ड्रॉइंग का काफी इंपॉर्टेंस था लाइनिंग का जिसमें कि ब्लैक कलर्स का काफी इम्पोर्टेंस था बट अब हम लोग जब हम ओरिया स्टाइल का हम लोग जो हम लोग डिजाइनिंग करेंगे उससे बनेंगे इसमें व्हाइट कलर काफी इम्पोर्टेंस है तो हम लोग तो मैं तो मिल्की क्विलिन से बना रही हूँ दूधी मिट्टी से तो आपके पास जो सेंचुरी पेपर है और जो आपके पास किसी भी तरह का हैंडमेड पेपर है जिसमें आप वर्क कर रहे हो तो इसमें पहले हम लोग उनका कोई भी एक फिगर को सेलेक्ट करते हैं कि आपको जो भी फिगर इसमें सेलेक्ट करना है स्पेशली इसमें प्लांट्स का फिगर को हम लोग ज्यादा इंपॉर्टेंस देंगे आफ्टर देन एनिमल फॉर्म्स को भी हम लोग कैरी ऑन कर सकते हैं तो फर्स्ट ऑफ देम जैसे कि मैं ये फर्स्ट फिगर है जो मैं दिखा रही हूँ आई चूज दिस फिगर तो मैं इस फिगर को लेकर ड्रॉइंग करने जा रही हूँ तो इसमें व्हाइट कलर आपके पास व्हाइट फैब्रिक है और एक्रेलिक कलर है तो आप एक सेंचुरी पेपर में पहले पेंसिल से ये डिजाइन को आप ड्रॉइंग करेंगे हाँ जैसे कि मैंने ये ड्रेन डिजाइन किया है पेंसिल से मैंने पहले इसको ड्राइंग कर लिया है फिगर को और फिर इसके अंदर मैं व्हाइट कलर से इसको फिलअप करूंगी तो आप एक्रेलिक व्हाइट से कोई भी फिगर को ड्राइंग करके जैसे मैंने पान पत्ता को सेलेक्ट किया तो आप कोई भी फिगर एनिमल्स फॉर्म भी बना सकते हो ट्री ऑफ लाइफ लाइफ ऑफ ट्री बना सकते हो कुछ भी बना सकते हो तो आप कोई भी फिगर को पेंसिल से ड्राइंग करके उसमें व्हाइट कलर से आप उसको फिल अप कर देंगे तो जो मैं आप करने जा रही हूँ नेक्स्ट ये दूधी मिट्टी है मिल्की क्विलिन मैं इससे ये जो मैंने ड्राइंग किया है इसको मैं फिल अप कर रही हूँ व्हाइट कलर से
गांव में तो वो मिट्टी की दीवारों पे वो लोग पोतना से कपड़े का एक पोतना होता पुराने कपड़े का, उसमें वो लोग इसी तरह से दूधी मिट्टी लगा के डिजाइन को इस तरह से पहले वो लोग प्लानिंग कर लेते हैं व्हाइट से। ओके, इसमें ब्लैक आउटलाइनिंग पहले नहीं होता है, व्हाइट से आउटलाइनिंग होता है। दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट, ये इनका स्टाइल है। विदाउट व्हाइट फिगर ड्राइंग के हम लोग इस आर्ट को हम लोग कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। और जैसे कि भिलवाड़ा स्टाइल में भी हमने देखा, और ऑलमोस्ट ऑल भी जितने भी हमारा सुराई का पैटर्न है सब में ये राउंड फिगर का सर्कल का बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है। तो लगभग हर ये सिमिलरिटी है, हर पेंटिंग में आप ये सिमिलर देखेंगे कि हर स्टाइल में हर ट्राइब्स के लोग ये सिंबल जरूर देते हैं। आई डोंट नो व्हाई, बट इट्स मे बी कुछ इसका रीजन होगा, और ब्लू सर ही इसको ज्यादा अच्छे से डिफाइन कर पाएंगे। बट वो ये बहुत ही सिमिलरिटी है कि उनका फिगर चाहे जितना भी डिफरेंसेस रहे बट वो जो व्हाइट का जो गोल का सर्कल वो जरूर बनाते हैं। ऑलमोस्ट आप अभी हम लोग जितना भी स्टाइल को कैरी करें वो सभी आप देखेंगे कि व्हाइट जो इसका जरूर रहेगा राउंड सर्कल, ये बहुत कॉमन है। सोफिया का पेंटिंग भी बहुत खूबसूरत है, सोफिया रियाज, कांग्रेचुलेशंस सोफिया। यस, वी ऑल फील वेरी ग्लैड यू हैव डन अ वेरी ब्यूटीफुल पेंटिंग, थैंक यू सो मच फॉर कंटिन्यूइंग द एफर्ट। जेन्युइन एकदम ऑथेंटिक पेंटिंग, आई फील वेरी प्राउड। ऋतुराज रॉय आल्सो हैज डन अ वेरी ब्यूटीफुल पेंटिंग, थैंक यू सो मच ऋतुराज फॉर कंटिन्यूइंग। So we get a start new form. Yes, Ritu, very nice. You've got what we wanted you all to learn, the different styles of painting. Now you can take up the white line painting. Before them we learned linear painting. This is a ecliptic. मतलब क्या उसको बोलेंगे? उसको white lining से ही हम लोग उसको ecliptic. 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 स्टेंसिल पेंटिंग, जैसे काटते हैं स्टेंसिल पे। तो इसमें हम लोग इसको इजी इसका फॉर्म है, सबसे पहले हम लोग ड्राइंग कर लेंगे पेंसिल से कोई फिगर, जैसे हाथी बनाए तो हाथी का लेंगे, जैसे हम अपने कैमरा के इमेज में दिखा रहे हैं फॉर जस्टिन इमाम कैमरा इमेज, यू कैन सी देयर इज एन एलिफेंट एंड उसके पेट में एक पत्ता है, मुंह के पास एक पत्ता है। So you can draw an outline and then fill the white. तो इस तरह से मैंने पेंसिल से पहले ड्राइंग किया पानी और फिर ओडिया स्टाइल में, अब मैंने इसको फिलअप कर दिया है दूधी मिट्टी मिल्की क्विलन से। आप व्हाइट एक्रेलिक से आप फिगर बना में जो ड्राइंग करे उससे आप उसका आउटलाइनिंग बना सकते, बट ये थोड़ा बोल्ड होगा। ओके, पतला नहीं होगा, बिल्कुल बोल्ड रहेगा। जो व्हाइट का जो लाइनिंग रहेगा आउटलाइनिंग वो काफी बोल्ड होना चाहिए, काफी थिक होना चाहिए, काफी इम्पोर्टेंट है इसका। थोड़े टाइम के लिए इसको हम अभी छोड़ दे रहे हैं सूखने के लिए, आफ्टर देन फिर हम इसमें कलर फिलअप करेंगे लाल और काली मिट्टी से, लाल मिट्टी से और काली मिट्टी से। सेकंड प्रोसेस तो आई गेट ट्राई टू रेड, दिस इज रेड हेमेटाइट रेड ऑक्साइड, सॉरी पाउडर हमने मिक्स करके कल इसमें कलर्स बनाया था, इसमें फेविकॉल मिलाया था वाटर के साथ, हमने इस रेड हेमेटाइट को रेड ऑक्साइड को, और हम इसको अब ये जो फिगर व्हाइट का जो बन गया है इसके अंदर अब हम इसको उसको हम रेड कलर से फिलअप करेंगे। थोड़ा व्हाइट को बचाते हुए very interesting and very unique. I see two raised hands. Three raised hands.
Unmute yourself. Excuse me, sir. Can you see my painting? कंप्लीट हो गया तो उसमें मैंने व्हाइट कलर से आउटलाइनिंग बनाया जो काफी वेरी नाइस. समृद्धि आपने कंप्लीट किया है लेकिन व्हाइट आउटसाइड जो है यू कैन सी द अदर कलर्स सो यू कैन सी व्हाट अलका मैम समृद्धि एंड all the white space you have filled up with red or black color. You get three more forms, so you use less of the red and white. तो आप वो circles बनाए हैं उसको आप बड़ा कर सकते हैं या उसके बगल में और भी circles बना सकते हैं समृद्धि. Okay? So I fill in the black colors on outside out of figure. मैंने white का जो figure बनाया उसके बाहर black color से वेरी सिंपल फॉर्म दीवार पे इस तरह से करते हैं. Which color do we need to use to fill the light part? Ji, Guni ji. Phir se boliye, Guni ji, kya bol rahe the? Gurmeet, just switch on your video first of all. Hello. Turning on my video is disabled. Yeah, now it's enabled. I wanted to ask that what color do we need to use to fill the light part, the leaves part? Voice is cracking. Yes, sir. Your voice is cracking. Is it clear, sir? I'm speaking with Alka's phone. Sir, you can join me, Alka ma'am. Also, she is a host, sir. You can do with Alka ma'am's phone also. She is a host also. You can do it to fill the body. And only the outside is you can fill with red or black. So will be the आपका जो भी primary form बनाए हैं, whatever it is, उसको white में करिएगा और बाकी जो area है उसको black में बनाए या red में. So this I'm doing now this. मैंने white फिर बना लिया है. से पहले ड्रॉइंग कर लिए आप उस फिर उस आउटलाइन को व्हाइट से पहले कंप्लीट करना. ड्रॉइंग के अंदर अगर कोई फिगर है उसको कर सकते हैं और उसका जो आईफोन के लिए उसको हम screen is not visible, sir. Justin, sir, your screen is not visible. Alka, ma'am. I'm doing painting continuing. So,
which has been in the primary white color. Then the now it is visible, but the voice is cracking. I'm speaking comments on the and then the outer area you will fill with the black to finally complete the painting. अभी अलकरम को जो ट्री ऑफ लाइफ है वो कंप्लीट होने पर है. दिस पेंटिंग दिस स्टाइल का पेंटिंग में बेस जरूरत नहीं है. नो नीड. ये वेरी डिफरेंट स्टाइल तो देखने में बहुत इजी लगता है, बट वो एक बार कर लेने के बाद फिर वो प्रोसेस वेरी. Yes, Diksha, I want to say something. Diksha is showing, sir, her painting. Sir, please see my painting. Sir, painting is almost. So you can see the painting of Diksha, A.D. Diksha Rani. Oh, you put the bottom up. Justin, sir, your voice is not very clear. We are not able to understand what are you saying, sir. Please repeat your words. What I suggest, Diksha, is to add some pair there. बोला
Alka ma'am, your voice is not clear. Ma'am, your voice is not audible, ma'am. Alka, ma'am, your voice is not audible. सर आ रहा है बट बहुत कट कट के आ रहा है तो आप क्या बोल रहे हैं वो क्लियर नहीं है सर वो हैशटैग से मैंने ब्रेक ब्रेक करके आ रहा है नेटवर्क का शायद इशू है यस सर एक मिनट एक फैन करते हैं शायद उसके कारण अब कुछ बोलिए अल व्हाइट का ड्राइंग किया हुआ है एलिफेंट्स है उसको मैंने व्हाइट रंग अंदर में रेड कलर से फिल अप किया अब उसको कंप्लीट करने के लिए आउटर एरिया को
ब्लैक कलर से उसको मैं भर रही हूँ. और थोड़ा पीछे ले जाएगा तो हाँ. दे बोलना ना, कुछ बोलने चाह रही है. She raised her hand. Debolina, you can unmute yourself, dear. Sir, I wanted to show my painting. Okay, now I can see with the raised hand. Very nice. You have made the Pashupati Ghoda with the circles and everything. Very, very pretty. Very pretty, Debolina. Very pretty. आपका images हम लोग जो गांव में दिखाए थे, not necessary कि उसी की तरह same vertical lines आपका एकदम से black जाए, red जाए या white जाए. You can do what you've done over here also, very beautiful. Debolina, very nice. Very nice. Thanks, Debolina. Thank you. Anyone, any student has started painting in this Oriya style? Abhi tak, Sudipta's painting is completed of the bird. Thank you, sir. Sania also has completed one painting. I want to... Sania has completed. Yes, okay. Very good. Oh, it's Oriya style, na? Wow, style. It's beautiful. Wow, awesome that. Very nice. Sania has done two paintings completed very nicely. Somia has raised a hand. Yes, Somia. Very, very pretty. I'm showing to Aparna. Yes, Somia is there to handle. Yeah. Very beautiful. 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 But the colors you have used very nicely. Yes. Congratulations, Somia. Very nice. Thank you, sir. Very nice. So you see, it has taken you almost 2 hours to do this one painting, na? So you can imagine, जब बड़े-बड़े बहुत murals होते हैं, तो कितना समय लगता होगा गांव में महिला लोगों को बनाने में? But still, you have done very nicely. Congratulations. Now you can attempt or try the other art which we were showing. Yes. I don't know if you were seeing it. Which Alka ma'am was showing, that you have to draw instead of the black, the white lines, what she is making now. First of them, I drawing with pencil. From pencil, se pehle ko drawing karna hai. After then, usme color karna. Very easy process, no? Very, but very interesting.
इस आर्ट में ओरिया वाले आर्ट में यू हैव टू फर्स्ट मेक द व्हाइट लाइन जैसे ये घर के दीवार में लोग करते हैं. वो कुछ भी बना सकते हैं बट द फर्स्ट लाइन इज प्राइमरीली इन व्हाइट. Is almost complete. This is complete. बाद में चाहते तो फिर वो व्हाइट को और टचअप कर सकते हैं ना. तो ये ओरिया के सूखने के बाद सूखने के बाद ये ओरिया का पेंटिंग. This is also Sorai painting, but different style and it's very iconic. ये उड़िया का जो स्टाइल है वो काफी बोल रहा है. ऐसा आउटलाइन जो से हम लोग डालेंगे वो बोल्ड ही होना चाहिए. अदरवाइज वो उतना परफेक्शन के साथ नहीं कंप्लीट हो पाएगा दिखेगा. Not many lavender flowers plants. Because वो लोग elephants ज़्यादा बनाते हैं इस village में, क्योंकि उनके jungle में हाथी everywhere every year वो लोग हाथी वहाँ आते रहते हैं. So migration and वो महुआ के time में आते हैं, तो वो हाथी को वो ज़रूर अपने paintings में हर घर के दीवारों पे हैं. हाथी elephants is a must. वो हाथी उनका बनना ही है. Especially this village में तो जब हम वहाँ विजिट पे जाते हैं तो आर्टिजन से हम जब पूछते हैं कि आप लोग हाथी क्यों, तो बोलते हैं कि नहीं हम लोग हाथी हमारे गांव में आते हैं, हम लोग उनको उनके लिए बनाते हैं. और इनका जो हाथी का स्टाइल है वो देखेंगे कि वो राउंड फिगर में उनका जो पेट होता है वो एरिया वो गोल बनाते हैं. जैसे कि इस बुक में भी आप देख सकते हैं, यू कैन सी कि उनका जो विलेज का वॉल है उसमें उनका जो एलिफेंट का जो हाथी का है ये बिल्कुल ही राउंड फिगर में है. ये दिस इज एलिफेंट लिटिल. अगर उनका जो पेट है स्टमक के अंदर वो जैसे कि इसमें तो मैंने राउंड फिगर किया है सर्कल बनाया, बट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उन्होंने पत्ता बनाया है. तो आई थिंक उनका ये पेंटिंग आई थिंक दैट पीरियड भी वो एक्सरे के थ्रू वो देख लेते थे कि पेट में उनका क्या है. तो टेक्निक आई थिंक उस समय भी काफी प्रोग्रेस हो चुका था. वो लोग बनाते हैं पत्ता खाया है, वो लोग बताने चाह रहे हैं हाथी खाना खा लिया है, पत्ता उत्ता खाया है तो वो पेट में उसका खाना है. कभी पेट में बच्चे बनाएंगे, कभी पेट में पत्ता बनाएंगे.
कभी मुंह के पास में जैसे हाथी के पास दिख रहा है, ये हाथी फूल खा रहा है, कभी हाथी पत्ता खा रहा है, और इस तरह से बोलता बिल्ली, मोर, बकरी, बकरी जो गांव में इजली वो देख पाते हैं उनके आसपास वो ड्राइंग यहाँ से मैं फिश मछली भी बनाना कभी स्कूल के तरफ से आप लोग आजादी बताएंगे लगभग यहाँ पे ऑलमोस्ट 30-40 घर तो ऑलमोस्ट लगा हुआ था सही था वो लोग बहुत लगन से अपने घर की दीवार को इस तरह से बनाते हैं कैसे रिप्रेजेंट करेंगे स्टाइल को जैसे इस तरह के फिगर को हम लोग जूम ऑफ भी बोलते हैं मतलब ये प्लांट है लेकिन ये ह्यूमन फॉर्म भी रिप्रेजेंट कर रहा है मतलब ये उसके सर है ये दिमाग है ये इसको हम लोग जूम ऑफ बोलते हैं Harun want to ask something. Unmute yourself. Ma'am, I was showing my painting.
painting somebody dikha rahe hain. Zoom. So about this two different style of sorai, Uriya village and another Gilwara village, dono ka process and styling, unka color palette ka jo style hai wo bilkul different hai. Jahan hum द्वारा विलेज में हम लोग लाइनिंग पेंटिंग्स करते हैं, लाइनिंग का ड्राइंग का काफी इम्पोर्टेंस है. लाइनिंग के थ्रू हम लोग करते हैं, उसे ब्लैक कलर्स काफी इम्पोर्टेंट है, बट ओरिया स्टाइल में व्हाइट कलर्स उसका जो लाइनिंग होता है वो पहले से होता है और जो काफी बोल्ड होता है. देन रेड येलो ब्लैक कोई भी कलर इनसाइड क्राइटेरिया को मिस कर सकते हैं. नो नेसेसरी कि ब्लैक से ही करते हैं, भी कर सकते हैं. येलो Thank you.
हम लोग अभी जैसे कि राजू सर ने बताया कि तो हम लोग अभी ओवर का हमारा दूसरा स्टेप हम लोग डिजाइन स्टाइल में बनाएंगे ओके ओवर एक स्टाइल में नहीं करेंगे तो ये का घरों का दीवार है म्यूरल है मिट्टी का दीवार है जिसमें कि आप देख रहे हैं कि वो आर्टिस्ट काफी सुंदर से मोटिव्स है और एलिफेंट है जैसे टाइगर है डियर है हिरन है बकरी है वो लोग स्पेशली जो जोरा काट है जोरा काट जो विलेज है वो हजारीबाग से वेस्ट में पड़ता है 10 किलोमीटर अंदर जंगल जाना होता है हाँ, 15 किलोमीटर और ये बहुत ही सुंदर पहाड़ों में बसा हुआ एक गांव है जहाँ सिर्फ जंगल और बहुत सुंदर लिखा है इसके बाद इस गांव में पेंटिंग्स के अलावा कुछ नहीं है वहाँ कुर्मी टाइप के लोग रहते हैं दे डू लाइक दिस टाइप पेंटिंग्स एनिमल्स फॉर्म को ज्यादा वो लोग उनके पेंटिंग्स में एनिमल फॉर्म्स ज्यादा फॉर्म्स कुछ रहते हैं जैसे कि यहाँ पे आर्टिस्ट का एक वॉल आप देखेंगे उन्होंने एलिफेंट बनाया हुआ है तो हम लोग इस स्टाइल को कल करेंगे बट हम लोग सोराई में इसको करेंगे पेंटेड आर्ट करेंगे हम लोग ओवर कंघी वाला कटाई नहीं करेंगे वो पॉसिबल भी नहीं है वो कलर्स के साथ हाँ तो हम आपको पेंटिंग्स को शेयर करेंगे कल हम लोग आप लोग के सामने हम लोग एक चीज करते हैं कि ये कैमरे के फ्रेम में है तो जो बच्चों को ये पेंटिंग का आउटलाइन ड्राइंग करना है वो लोग कर सकते हैं तो कल हम लोग हर पेंटिंग के सामने ऐसा 5-10 मिनट के लिए कैमरा रख देंगे तो आप लोग डिफरेंट टाइप्स ऑफ पीकॉक्स डिफरेंट टाइप्स ऑफ एलिफेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ डियर टाइगर ये सब पेंटिंग करना सिखाएंगे जंगल और पहाड़ी बस बहुत छोटा सा उनका This is very interesting. This is interesting forms. Sir, Sachita wants to ask something. Sir, I want to show my painting.
Manya unmute yourself. Sir, can you see my drawing? Yes, I'm going to go. Any suggestion want to make? Sophia, unmute yourself. Sophia, you can ask your question. Sophia, you can ask your question. I can see you. Audible, Sophia. Check your network, please. You are not audible. You are unmuted, but you are not audible. Can show another track of style of tool. You can see everyone. It's elephant. This is a Jorhat style story. Can you hear me now? Yes, Sophia. You can ask your question. Yes, now. Sir, इसके अलावा मैं आपको दूसरी ड्राइंग्स दिखाऊं जो मैंने वाटर कलर से बनाई है. दिखाओ. ओके सर. Want to see another painting. Wow, this is very beautiful. Aap landscape bhi banate na. Very, very beautiful there. Very. Bahut sundar hai. Very interesting. Ye patterns ho kya, you're quite creative. You're quite creative. Thank you for sharing this with us. Yes. That's it. Very, very good. Very good. I'm so happy that all of you are finding such an interesting day. It's like us. Those are for traditional art. Yes. So you must be doing fine arts and different types of painting, still life, watercolor, landscape painting, portrait painting. So keep your interest in art alive. It will always enrich in your life. Okay? You will have a very interesting life if you are so smart. All the best and all blessings.
Thank you for sharing. Yes. Thank you for sharing. Thank you, ma'am. Children, today's session is over. You all can leave the meeting. Thank you. Sanchita, ma'am. Thank you, sir. Thank you, all of you, all the gurus and my dear students. We'll meet again tomorrow. Okay, at the same time. Thank you, all of you.